या प्लीज बिगिन। यस सर। गुड मॉर्निंग एवरीवन, आई होप दैट आई एम ऑडिबल। यस, या क्लियरली ऑडिबल। थैंक यू सर, थैंक यू वेरी मच वंस अगेन। अ वेरी गुड मॉर्निंग, वी आर ऑनर्ड टू एक्सटेंड अ वॉर्म ग्रीटिंग्स टू ईच वन ऑफ यू टू एन इंसाइटफुल एंड एनलाइटनिंग ऑनलाइन गेस्ट लेक्चर ऑर्गेनाइज बाय स्वामी विवेकानंदा चेयर एट MIT ADT यूनिवर्सिटी। एंड द टॉपिक ऑफ टूडे सेशन इज वेरी insightful and interesting, that is potentiallessness of and within Sri Swami Vivekananda. And we are privileged to have with us a very distinguished speaker, Professor Dr. Vedvyas Dwivedi, the Executive Vice President of Indus University Bharat. And this online guest lecture is scheduled as a part of the National Youth Day Celebration 2024, organized by Swami Vivekananda Chair at MIT ADT University. This session aims to foster holistic growth and instill ethical values among our students, faculty, and staff. We are fortunate to be guided and blessed by the remarkable vision and inspiration of revered Professor Dr. Vishwanath D. Karad, sir, the founder and president of MIT Group of Universities. We are truly privileged that our Honorable Executive President and Vice Chancellor, Professor Dr. Mangesh Karad, sir, has conveyed his best wishes for the session. Thank you, sir. It is indeed a matter of privilege to welcome all the esteemed dignitaries to the session. First of all, I would like to mention Professor Dr. Vedvyas Dwivedi for his kind presence for this session. We are joined by Dr. Dhyanadevan Ilvarna, Controller of Examination. We are also delighted to have with us Dr. Rajesh Prasad, Professor and Associate Dean at School of Computing. We also have with us Dr. Atul Patil, Director of MIT School of Holistic Development. We are witnessing the presence of all the deans, directors, principals, HOIs, HODs, faculty members, participants, and students. A warm greetings to everyone, and once again, welcome. Over to you, Professor Amisha. Thank you, sir. As is tradition, let us begin today's session with the World Peace Prayer. I now request the technical team to play the World Peace Prayer. Thank you. जय जय स्वसंवेद्या आत्मरूपा देवातूति गणेशु सकलार्थ मति प्रकाशु मणे निवृत्तिदासु अवधारि बोधि गुरुर्ब्रह्मा गुरुर्विष्णु गुरुर्देवो महेश्वरः गुरुस्साक्षात् परब्रह्मा तस्मै श्री गुरवे नमः। ॐ पूर्णमदः पूर्णमिदं पूर्णात् पूर्णमुदच्यते पूर्णस्य पूर्णमादाय पूर्णमेवावशिष्यते।
ॐ शांति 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 ही। Thank you so much, sir. I would now like to invite Dr. Atul Patil, sir, Director of School of Holistic Development, to take the virtual stage and deliver the welcome address. Over to you, sir. Thank you, Professor Amisha. So, very good morning, everyone. And thanks for joining all of us this morning for the very first guest lecture that we organized as part of the National Youth Day celebration organized by Swami Vivekananda Chair at MIT ADT University. I deem it my great pleasure and honor to welcome our esteemed guest speaker today, Professor Dr. Ved Vyas Dwivedi, sir. So thank you very much for accepting our invitation and gracing us with your presence. Your name, first name, means volumes of things that we are going to witness today through your enlightenment. Full session, because Ved Vyas, you know, these two words really mean a lot, and we are very glad that we have invited you and you are going to be the opening batsman of this 1 week long celebration that we are going to have. Sir, you would be happy to know that under the able guidance of our Honorable Executive and President, Professor Dr. Mangesh Karad, sir, as well as the inspiration of our founding father, Professor Dr. Vishwanath Karad, sir, we established Swami Vivekananda Chair on 25th of May, 2022. And since then, we have been organizing various events. After the establishment of this chair, we conducted a variety of activities and especially various competitions for students, be it portrait making competition, debate competition, elocution competition, and the list goes on. We also had performance of the play on Swami Vivekananda Ji. And this year, as we celebrate this National Youth Day, we are starting with your session, and we really look at this as an opportunity to get insights into the life of Swami Vivekananda Ji and the impact he has made and he continues to make on the youth today. Because we get to see that youth today have different things to explore, be it technological advancement or various things that influence the way they live, the way they think. And therefore, the wisdom that we have from our ancient scriptures, as well as such eminent personalities from the past, it's something that can really make our nation a leading nation. And therefore, we are very much thankful to you for accepting our invitation and be here. I'd also like to thank all the members of Swami Vivekananda Chair at MIT ADT University, all the organizing committee members, especially all the deans and directors who have supported us for the organization of this session. So I welcome all the participants, all the students, faculty, and the coordinators. Thank you very much for joining with us. So without any further ado, I don't wish to, you know, deliver this welcome address very long, because I look forward to listening to our guest speaker today, who comes with a very rich and varied background. I was going through his interview on YouTube, and that talks about, you know, the volume of work that he has been doing and the contribution that he has been making. So we look forward to listening to you, sir, and getting the insights through your session today. Once again, welcome and thank you very much. Over to you, Professor Amisha. Thank you, sir, for such wonderfully welcoming words. I would like to take this opportunity to introduce our esteemed guest speaker. It is an absolute honor to have an educational powerhouse with us today, someone whose expertise and contributions in academics have left an indelible mark on the quality and on the field of quality education. I am delighted to welcome Professor Dr. Ved Vyas Dwivedi Ji, a visionary academician whose illustrious career has spanned over 27 years and who is currently the Executive Vice President at Indus University and the former Vice Chancellor at Gokul Global University and previously at CU Shah University. With a rich academic background, Professor Dr. Dwivedi has not only acquired two PhDs, that is in EC Engineering on ISRO Live Respond Research, and on productivity enhancement on higher education institutions of 21st century, but he has also contributed in the postdoctoral sphere
with his research on SDG 2030, sponsored by the United Nations, from Dr. D.Y. Patil University of Management Studies, and on Human Interaction Technology Management from the University of South America. In obtaining this impressive range of educational qualifications, Sir has contributed significantly to the academic realm. Sir's remarkable scholarly contributions include an impressive array of achievements: 10 patents, 137 research papers, 17 books, and a book review with Springer on higher education policies and practices, the Indian knowledge system. Moreover, Professor Dwivedi Sir has been recognized as an expert speaker, sharing his insights and expertise in over 45 universities across 20 countries, a testament to his profound impact on a global scale. His commitment to shaping the future of academia extends beyond publications. As a distinguished PhD guide, Sir has mentored and guided numerous scholars, nurturing 14 PhD candidates, 4 MPhil scholars, 3 postdoctorates, and countless other students. Notably, Sir is lauded for his expertise in statutory councils, NEP implementation, intellectual property, research funding, amongst others. His involvement in professional bodies, inspections, councils, and panels speaks volumes about his commitment to shaping the educational landscape. Today, it is with immense privilege and anticipation that we welcome Professor Dr. Ved Vyas Dwivedi ji. Please join me in extending a warm virtual welcome to this distinguished academician whose insights on the topic of potentiallessness of and within Sri Swami Vivekananda promise to enlighten and inspire us all. I would now like to hand over the session to our esteemed guest speaker, Professor Dr. Ved Vyas Dwivedi ji. Over to you, sir. Thank you. Dhanyavad, Amisha ji, Atul ji, Ashok ji, and all other team members in Vivekananda team, Vivekananda chair team. So I'm really honored and I feel to be privileged. Am I audible clearly or should I raise my voice? You are audible, but if you could raise your voice a bit, it would be more clear. Just a bit. Okay. So fine. Thank you so much, everyone, for valuable time and inviting me on this, learning journey, the starting of 2024, which itself is a pious year. It's a pious moment because it is 10th of January today. And, generally 10th of January to 14th of January, this duration is considered to be one of the most valuable days and period as for this Sanatan calendar is concerned. Two, three reasons are there. So I'll take this opportunity to thank you for utilizing this time, this period, for the purpose of learning something, sharing something, and getting together through this online mode where we can discuss some points, some insightfulness we can explore. We will try to excavate something which is hidden inside us, and we all are highly, learned people as for the degrees and qualifications and positions are concerned. We all are learned and we have seen the world. I'll not see what actually Sri Vivekananda ji gave to us, but the reasons must be known to us why he gave all those things, all the stuff on the platform of quality building to the world for all the generations in the future, upcoming generations. I have some points to share with you where we can go through, we can at least find what exactly Vivekananda ji wanted for us and what he
gave to us and could we utilize it? And if yes, then up to what extent we could? You know, the great attainers in the country or on this earth, at the end of their achievements, at the end of their attainment, when they were on the height of their attainment or their achievements, they stopped speaking. They stopped speaking means what? Do you think they had no words to speak? Do you think they forgot to speak? Do you think their knowledge got vanished or anything else? In fact, this question itself is a question, because Swami Vivekananda also stopped speaking what he wanted to speak. You know, Gautam Buddha stopped speaking what he wanted to speak. Therefore, in conclusion, we see when the world is waiting for someone to speak something about realization, about attainment, about his or her soulful understanding, then the words are not sufficient. And when words are not so the words are not sufficient at that time. So the question is, are words required? This question is raised today. Why? So only one answer is there, and the answer is because we are studying, we are going to understand Sri Vivekananda ji. Vivekananda ji, because this is Vivekananda chair, where you have already conducted so many workshops, you have conducted so many talks, debates. So something other than words is required. And that is why the topic is no words for potentiallessness. See, we have potential, but do you think the same definition of potential is true for Vivekananda, for people like Gautam Buddha, or the people in that category? So the answer is no. Why? Because the definition of potential we have today comprises certain words. It comprises of certain words. Kuch shabd usme chhipe hue. But the definition of potential for these people is something beyond these words. And if I am talking about beyond, then it is not of Sri Vivekananda. It becomes within Sri Vivekananda. Within does not mean the physical world. Within means, within has two, three meanings on two, three platforms. I had seen some works of Adarniya Dr. Vishwanath Karadji, where I could see from Gyaneshwari Bhavarth Deepika chapter 1, he tries to convey
what actually is within us, what actually was and is within Sri Vivekananda. Why I'm using was and is? Was we have not seen, and is within Sri Vivekananda we can now try to see through his works, through his contribution, through his acts, and up to some extent through his Shishya Parampara, I mean the tradition he gave to Ramakrishna Paramahansa Ashramas, where Atma Rupa, where Adya and Pratipadya, where Veda and where Om are the integral parts of learners and disciples. Learners are different and disciples are different. If I say I'm a disciple, I may be up to some extent correct. But if I dictate and state I'm a learner of the parampara, of the culture, of the tradition, of the system given by Sri Vivekanandaji or likewise, then I need to be evaluated. And if I'm required to be evaluated, then my learning and potential of learning is required to be evaluated. We have some formula to evaluate someone's learning. But as per Sri Vivekananda, the formula for learning evaluation, or a formula for evaluating someone's learning, is questionable. Because the formula are based on certain measurements, certain parameters, and those parameters are on superficial level, shallow, they don't have depth, they have shallow skin level depth, and therefore the measures are required. And what kind of measures are required? Where performance is important, where there is no scale of measurement, it is beyond the scale of measurement. It is beyond. Beyond means minus to plus axis. If I take three-dimensional analysis, it is incomplete. Means 360 degree analysis is incomplete. It is not the qualitative or quantitative scale decided and defined by NAAC or NBA, but it is the measurement of someone's depth of learning, depth of understanding, not only performance. So the parameters what we have decided today to evaluate a learner, to evaluate to examine a disciple, a student in fact, are not exactly suitable, or they don't fit on the scale of Sri Vivekananda ji. I think I'm able to convey you what I want to convey. If anyone, Atul ji or Ashok ji, Amisha ji, Rajesh, am I audible to you? Is it okay, the speed, or should I? Yes, sir. Yes, sir. It's okay. Yes, sir. I was trying to convey the thought of Sri Vivekananda ji, which probably we have not tried to explore. Why is it so? And what are the causes behind it? Are we responsible for it? Or do we think someone else is responsible for it? As usual, we are habitual to, you know,
run away from taking the responsibility and giving the credit to the self for success and blames onto the shoulders of the teammates on failure. So having this kind of attitude of dwindling nature, no stability of thoughts, no firm knowledge platform, you know, again, this is a questionable sentence, knowledge platform. My knowledge platform is always liquid form. And if it is in liquid form, then in our traditional modern language, not in modern language, in traditional modern language, we say we are very much flexible. So it's a matter of, you know, we laughing. So we laugh at when someone says, I'm very much flexible. I'm very much adaptable. No? So this word, this sentence itself speaks much about the person who says, I'm very much flexible. My system is so much flexible. My, you know, my, I mean, my nature is so much adaptable. I am so much adaptable. So here, I, my, and everything, and all the associates related to I and my, me, are questionable in the thought process of Sri Vivekanandaji. See, someone may feel bad. Feeling bad is a good habit. Feeling awkward, again, is a good habit. Reason is, you know what is the truth. From inside, you know what is the fact. From understanding point of view, one who feels bad, one who feels awkward, jisko bura lagta hai, jisko khed hota hai, jisko dukh hota hai, means he or she is one of the most honest persons. Bahut hi imandar vyakti hai. Because he or she understands and knows that from inside he or she is correct, but from outside he or she may not be matching. And that is why the person who feels bad, in the theory of Sri Vivekananda ji, has an opportunity to improve. And that is called potential within the person, which has not been explored, which has not been excavated, which has not been recognized, in fact. Achha, recognition itself is a very, you know, very interesting word. If I recognize myself, if I have recognized someone else, these two are different things. Vivekananda ji told, he practiced, and he conveyed. In fact, he instructed in the commanding words. Don't try to recognize others. This is a very lovely sentence on which we can think for, you know, whole day. We can discuss, we can debate for whole day. But today I have been given about 2 hours or 1.5 hours. So I'll try to touch upon. So when Vivekananda, the person like Vivekananda, the great personality like Vivekananda ji says, don't try to recognize others. What is the meaning? Just think on it. Don't try to recognize others. There are two parts of it. One, suppose X wants to recognize Y. How X will recognize Y? Is it X is equal to Y in this case, which is never possible? Person 1 and person 2 can never be equal. Even they cannot be identical.
Sometimes they can be similar. So Vivekananda's this statement, don't recognize others, was a topic of research, and one of my known friends was trying to do the philosophical research on the sentences of commands given by Sri Vivekananda ji, and one of them was don't recognize others. So two, three things are hidden behind it, behind these words. So I'll request the people to note down this sentence and try to implement in the life, because we always try to, in our words, judge others. Vivekananda ji never told do not judge others, because to judge others is third level theory. To recognize others is first level theory. So there are three steps: step one, step two, and step three. Step one means recognizing others. Step two means understanding others. And step three is judging others. Now, I request all the participants today over here to note down from today to say 3, 4, 5 days, how many times we try to judge others without understanding them and without recognizing them. When Vivekananda ji says, do not try to recognize, then there is no question of trying to judge others. When you are on step one, you cannot jump to step three, right? So this journey from step one to two to three itself is an achievement. It will be an attainment. I can say that is very interesting life. So from slide, it's not slide, page number one, in fact, we will carry something to practice in our life. See, I'm a person of practice, not theory. So sometimes you may feel bad if I'm speaking something which will not please you. So please do not mind it, but take it from heart, which Vivekananda's principal theory is, do not look into the mind, but look into the heart. So here I am to talk to you about the life. I'm a learner. So I request you to evaluate me. I'm not a disciple. And to evaluate a learner is a very tough task, because learner is still in the journey. He has just started the journey. So with the blessings of the founder, president, and president of MIT ADT University, Dr. Vishwanath Kararji. See, so lovely name it is. Huh? I'll take 30 seconds to tell you about Vishwanath ji. His name, you know, Vishwa. How many Vishwas do we have? We have hundreds of Vishwas. आप कहेंगे इतने विश्व कहां से? आई एम नॉट टॉकिंग अबाउट अदर विश्व अदर देन अर्थ. मैं तो इसी विश्व के अंदर बहुत सारे हजारों विश्व है. नाउ द क्वेश्चन अराइजेस, इस विश्व में इतने सारे विश्व कैसे होंगे? यू नो, हम सबकी अपनी एक दुनिया है. वी ऑल आर घेराउड, घेराव में हम एक स्फीयर है, एंड इन दैट स्फीयर वी हैव आवर नंबर ऑफ वर्ल्ड्स. So many Vishwas. And the person who is Nath, Nath means hota hai chhedan karna, bhedan karna. So the person who has, jisne jeet liya hai, W-O-N nahi, win ya won nahi, jisne jeet liya hai, win, W-I-N is a very small word. Jeetna and W-I-N, win, they are not same. So if I say Vishwanath, the person who has won, W-O-N, the Vishwa, the world, will be injustice to the name. So
वह व्यक्तित्व व्यक्ति नहीं, व्यक्तित्व पर्सन नहीं, पर्सनालिटी. विवेकानंद जी इज नॉट एंड वॉज नॉट अ पर्सन, राइट? ही इज एंड ही वॉज अ पर्सनालिटी. वॉट इज डिफरेंस बिटवीन दीज टू माई डियर फ्रेंड्स? पर्सन डाइज, व्यक्ति की मृत्यु हो जाती है, बट पर्सनालिटी नेवर डाइज. पर्सनालिटी का कभी की कभी मृत्यु नहीं होती है, बिकॉज पर्सन इज अ बॉडी एंड पर्सनालिटी इज नॉट अ बॉडी, विच इज अदर देन बॉडी, विच इज डिफरेंट फ्रॉम द बॉडी. सो द विश्वनाथ इट सेल्फ इज नॉट अ बॉडी ओवर हियर. आई एम टॉकिंग अबाउट द सेंस ऑफ द मीनिंग ऑफ विश्वनाथ. सो हमारे बहुत सारे विश्व हैं, हर व्यक्ति के विश्व हैं, लेकिन आपने अपने विश्व के ऊपर विजय प्राप्त किया, उसके परे चले गए. परे, परे का मीन्स, परे मीन्स नॉट कंट्रोलिंग इट, परे मीन्स ट्रैवलिंग थ्रू इट एंड देन गोइंग बियॉन्ड इट, उसके बाहर चले जाना. नाउ द क्वेश्चन अराइजेस, इफ आई एम बियॉन्ड इट देन हाउ कैन आई विन? सो दिस इज वेरी ग्रेट फिलोसॉफी ऑन विच वी कैन रीड थ्रू वेरियस स्क्रिप्चर्स ऑफ सनातन एंड भारतीय परंपरा, वेर यू कैन अंडरस्टैंड कि उसके परे जाना इज नॉट कंट्रोलिंग समथिंग. फॉर एग्जाम्पल, आई एम कंट्रोलिंग माई ऑफिस, माई यूनिवर्सिटी, दिस डिपार्टमेंट, दैट डिपार्टमेंट, माई स्टूडेंट्स, दिस एक्टिविटी, आई एम कंट्रोलिंग माई ओन, मैं अपने ऊपर मैं नियंत्रण कर रहा हूं. तो इफ यू आर कंट्रोलिंग मीन्स यू आर नॉट परे, यू आर ए पार्ट ऑफ इट. When you are a part of it, then only you can control. Try to understand. So it is not, it is nothing related to then retirement. Oh, हम तो retire हो गए, so I am pare of it. मैं इसके बाहर चला गया. No, it's not like that. So it's a great theory where we can try to understand again. So Vishwanath ji को नमन, मंगेश जी को भी शुभकामनाएं और धन्यवाद. Team, ऑर्गेनाइजिंग टीम, विवेकानंद चेयर जो लगभग 2 वर्षों 1.5 वर्षों से काम कर रही है, उनको भी बहुत बहुत धन्यवाद. और इन्हीं शब्दों के साथ अतुल जी, राजेश जी, अशोक जी और जितने भी लोग एसोसिएटेड हैं, आप सबको बहुत बहुत धन्यवाद. आई विल टेक इन दिस 60-80 मिनट्स वेरियस एस्पेक्ट्स विच आर रिलेटेड टू आवर लाइफ. यू नो what are the aspects of life? I'm talking about Sri Vivekananda ji. I'm not using the word Swami Vivekananda ji. You will be itne logon mein se kisi ko laga hoga ki I have not used the word until now Swami Vivekananda. I am always using Sri Vivekananda ji, you know. So there is a different theory behind it. So Swami Vivekananda ji is beyond our thought process. See, we have 5 components in our life, in our body. Theek hai? Prithvi, jal, akash, agni, vayu ityadi. Agar main aapko koi chhatha component lekar ke aaun, Atul ji, am I okay with? Aap dhyan mein aa raha hai na main kya keh raha hoon? Yes, yes, yes. Absolutely, sir. The only thing is, are you changing the pages? Because we still see the first page. No, sir. I have only, just wait. I have only 10 agenda to talk to you. This is agenda 1, right? Okay. So, sunna jyada mahatvapurna hai padhne ki tulna mein. Kyunki सुनने से ज्यादा समझ में आता है पढ़ने के कंपैरिजन में. व्हेन यू स्टार्ट रीडिंग इट, देन द पर्सन गेट्स कंफ्यूज्ड, एंड दैट इज व्हाई रीडिंग स्क्रिप्चर्स इज एडवाइजेबल, एंड रीडिंग आवर वर्ड्स मे नॉट सफाइस द पर्पस. सो बिकॉज बिटवीन द वर्ड्स we cannot write in words. What we want to convey between the words cannot be written in words. So here, various aspects of life
we are going to see what those aspects of life are. So Sri Vivekananda, so I was talking about why not Swami Vivekananda ji today. So Swami Vivekananda is beyond our understanding, beyond thought process, beyond imaginations, beyond visualization. Hamari hamare pahunch ke bahar, hamare range ke bahar. Swami Vivekananda is beyond our range. So Sri Vivekananda, Sri Vivekananda ji ne some 26 aspects of life diye. How many? 26 aspects of life. Now the question arises, if we try to at least understand the 26 aspects of life, then practicing those aspects will become a very tough job. It will be a very, difficult agenda. It will be a difficult assignment given by a guru to the shishya. So what to do? So let us find out some quality aspects. Ab aap kahenge, so are these aspects not quality oriented? No, it is not so. Here, quality aspect means what? Friends, as per me, keeping my table clean and paperless is a quality management. As per me, putting on this kurta, dhoti, and applying chandan and keeping shikha and chanting mantras, reading philosophical books, understanding the spiritual concepts may be a quality aspect of the life, but for someone this may not be quality aspect of life. For someone, quality aspect means, oh, it's only phenomena, it is word, it's mythology and many more things. आपसे मैं एक अनुभव शेयर करूं. सो मैं वॉशिंगटन में था, एक श्रीमद् भगवद गीता पे टॉक दे रहा था. तो आप जानते ही हो, वहां तो अंग्रेजी बोलना कंपलसरी है. सो एक सज्जन आया, इट्स माइथोलॉजी दिस दैट, आई स्टार्टेड स्पीकिंग इन अंग्रेजी, गोल गोल अंग्रेजी. सो आई थॉट, ओके, लेट मी मीट दिस पीपल पर्सन इन पर्सन. फिर मैं उसको अकेले में मिला, देन आई टोल्ड हिम मेनी थिंग्स, देन ही केम टू नो, ओके, what is the quality aspect of Srimad Bhagavad Gita. Until that moment, that fellow was in the impression that it's a mythology. So for understanding the quality aspect of a life, one has to practice it. Until and unless you practice it, for example, if I am a teacher, I will have to go to the classroom, I will have to go to the student, I will have to understand the student's mentality, not only delivering the talk and taking the chapter number 2 of satellite telecommunication or image processing or data science or any other subject, or say arts or humanities or commerce, anything. So for that, my teaching will become quality aspect for my teaching if I can understand my class first. If my delivery is excellent, my subject content is excellent, if the technical stuff of my talk is very good, but I do not understand my student to whom I am delivering. Aap, देखिए, अलग अलग ऑडियंस का अलग अलग इंटरेस्ट होगा. तो अलग अलग ऑडियंस के लिए आपको अलग अलग प्रकार का एस्पेक्ट तैयार करना होता है. सो वी आर सम 800 करोड़ पीपल ऑन दिस अर्थ. सो देयर आर 26 मल्टीप्लाइड बाई 800 करोड़ क्वालिटी एस्पेक्ट्स. आई एम कमिंग टू द पॉइंट अगेन एंड आई रिपीट इट, 800 करोड़ लोग इस पृथ्वी पर हैं. उनको 26 एस्पेक्ट्स ऑफ लाइफ जो श्री विवेकानंद जी ने दिया,
तो 800 करोड़ मल्टीप्लाइड बाई 26, तो जो भी फिगर आता है, सो इतने क्वालिटी एस्पेक्ट्स इस पृथ्वी पे आज के दिन में हैं। तो क्या हम इतने क्वालिटी एस्पेक्ट्स को स्टडी कर सकते हैं क्या? व्हेन 26 क्वालिटी एस्पेक्ट्स ऑफ माय लाइफ आई कैन नॉट प्रैक्टिस, तो इतने सारे लोग प्रैक्टिस कर रहे हैं, उनको इवेल्युएट हाउ कैन आई, उनको अंडरस्टैंड हाउ कैन आई, उनको रिकॉग्नाइज हाउ कैन आई। Therefore, my dear friends, no parameters can be set to evaluate someone else other than my own self. So, self-evaluation by the self is the only formula. What is Sri Vivekananda ji gave us when he became Swami Vivekananda ji? तो इस तरह का कॉन्सेप्ट देने वाला जो व्यक्तित्व है, जो महापुरुष है, वो स्वामी विवेकानंद जी है। अब थोड़ा इसको इंटीग्रेट करते हैं रिलेटेड टू इंडियन नॉलेज सिस्टम, और लेट अस लिटिल बिट कनेक्टेड विद द NEP IKS. NEP IKS इज लिटिल डिफरेंट, इट डज नॉट कवर इन एवरीथिंग। देयरफॉर we have proposed to NEP 2020 and others authorities to make it BKS, BGP, which is now Bharatiya Knowledge System or Bharatiya Gnan Parampara. Why? आपको मालूम है इंडिया इंडिया कब बना? क्योंकि ये तो भारत ही था, तो भारतीय ज्ञान परंपरा has more scope, उसके अंदर बहुत सारी चीजें हैं, जबकि इंडियन नॉलेज सिस्टम के अंदर बहुत थोड़ी चीजें हैं। तो उसका जो स्क्वायर ब्रैकेट है इंडियन नॉलेज सिस्टम का, इट इज स्मॉल, और भारतीय नॉलेज सिस्टम का जो स्क्वायर ब्रैकेट है वो स्क्वायर ब्रैकेट नहीं है, इट इज ओपन, माइनस इंफिनिटी टू प्लस इंफिनिटी है। देयरफॉर भारतीय नॉलेज सिस्टम, भारतीय ज्ञान परंपरा से हम इसे जोड़ने का प्रयत्न करेंगे। आई विल नॉट टेक मोर देन 2-3 aspects, I will not take more than 2-3 points, but yes, I will try to connect it. So online, you know the meaning of online, we are always online with the supreme. Pata hai aapke upar camera laga hua hai, you are under surveillance. Jaise abhi aapne mere samne camera laga diya hai hamare IT department ne, and I am talking to you, right? तो इनविजिबल कैमरा इज देयर ऑन ईच वन ऑफ अस एंड दैट इज 24/7। आप सो रहे हैं, अधूरी नींद में हैं, गहरी नींद में हैं, तो भी आप छिप के कुछ काम कर रहे हैं, तो भी खुलेआम कुछ कर रहे हैं, तो भी अंदर से कर रहे हैं, तो भी बाहर से कर रहे हैं, तो भी दिस ऑनलाइन व्हाट वी आर डूइंग इज अधूरा, this is incomplete. I can speak something, I can use so many words, I can talk to you so many concepts, but what Vivekananda ji told, as per Vivekananda ji, online is different. And what is that online? That online means you are under the surveillance system of the supreme since birth to death. जन्म हुआ तब से लेकर के और मृत्यु तक, जन्म के पहले से भी और जन्म के मृत्यु के बाद भी, दैट ऑनलाइन सिस्टम, उसका इंटरनेट कनेक्टिविटी सर्वेलेंस कभी समाप्त नहीं होता है, इट इज ऑलवेज देयर, एंड इट इज नॉट ओनली इन वर्ड्स और लाइक पीपीटी और यू नो सर्टेन अदर मीडियम, बट it is inside as well as it is outside. So there is a complete match in the supremes, in the almighty's online system. So pretending as if I am doing good will not be good until and unless you are doing good. I repeat it. Pretending as if I am doing good is not good until and unless we are doing good. तो यहां प्रश्न ये नहीं है
कि हम दिखाते क्या है, या यहां प्रश्न यह नहीं है स्वामी विवेकानंद जी के अनुसार, स्वामी विवेकानंद जी के अनुसार, हाँ ध्यान दीजिएगा, कि लोग आपको देखते कैसे, बट द क्वेश्चन इज आप अंदर से हैं कैसे, एंड दैट इज व्हाट इज स्वामी विवेकानंद। सो फॉर करेंट जनरेशन व्हाट इज इंपॉर्टेंट, तो हम दो पॉइंट लिखे हैं आपके लिए। एक है मनन चिंतन की अथाह गहराई, द क्वेश्चन इज कि हमारे अंदर जो सद्विचार हैं वो खजाना है, इट्स ए ट्रेजर, ठीक है, इसके अंदर ज्वेलरी कूट कूट के भरी हुई है, और जब हम उसके अंदर प्रवेश करते हैं तो बुराइयां समाप्त हो जाती हैं। विवेकानंद जी ने सबसे पहले अपने अंदर से बुराइयों को समाप्त किया। तो इफ वी आर टुडे अंडर द चेयर ऑफ श्री विवेकानंद जी, स्वामी विवेकानंद जी एट MIT ADT यूनिवर्सिटी पुणे, तो हमारा पहला धर्म कर्म और कर्तव्य क्या है, व्हाट इज अवर यू नो फर्स्ट ड्यूटी, राइटफुल ड्यूटी, वो क्या होगा कि हमें हमारे अंदर से बुराइयों को समाप्त करना हो। नाउ द क्वेश्चन अराइजेस, ये तो जब बुराई देखेंगे तो बुराई दिखेगी, अच्छाई देखेंगे तो अच्छाई दिखेगी, नो माई डियर इट इज नॉट सो, ये तो एक छोटी सी घटना है, बुराई देखेंगे तो बुराई दिखेगी, बट मैं बुराई ढूंढूंगा अपने अंदर तो मेरे अंदर की बुराई क्या होगी, ध्यान दीजिएगा, दिखेगी नहीं, मिलेगी नहीं, वो समाप्त हो जाएगी। अगेन आई एम रिपीटिंग, सपोज मेरे अंदर 100 बुराइयां हैं और मुझे पता चला कि ये 100 में से ये बुराई मेरे अंदर बहुत खराब है, ये मुझे डैमेज कर रही है, ये मेरे आसपास को डैमेज कर रही है, हमारी पीढ़ी को डैमेज कर रही है, हमारे परिवार को डैमेज कर रही है, तो मैं क्या करूंगा, उस बुराई को दूर करूंगा या दूर करने का प्रयत्न करूंगा, आई विल ट्राई टू डू इट, आई विल मेक अटेम्प्ट एफर्ट्स टू सी कि वो बुराई मेरे अंदर से चली जाए। तो 100 में से एक बुराई तो कम हो गई, तो आप बुराई ढूंढने नहीं जाना है, बुराई को खोजना है, अपने अंदर खोजना है, दिस इज वॉट स्वामी विवेकानंद जी टोल्ड। और श्री विवेकानंद जी ने क्या किया, बिफोर बिकमिंग स्वामी विवेकानंद जी उन्होंने अपने अंदर से बुराइयों का अंत किया, तो कैसे किया, मनन एंड चिंतन, ही ट्राइड टू गो इन टू आत्मरूपा। विश्वनाथ करार जी ने क्या लिखा है, ज्ञानेश्वरी भावदीपिका के श्लोक को लिया है पहले को, और क्या लिखा, आत्मरूपा, स्वयं के अंदर जाकर के स्वयं के कुरूपता को, कुरूप और अच्छा रूप, सदरूप, तो कुरूप से सदरूप बनने का प्रयत्न करना ही स्वामी विवेकानंद जी का पहला असाइनमेंट था। तो व्हाट ही डिड, स्वयं वेद्या, देख रहे हैं, स्वयं संवेद्या, स्वसंवेद्या का मतलब क्या हुआ कि मुझे स्वयं से स्वयं को जीतना है, स्वयं से स्वयं की बुराई को जीतना है, एंड दैट इज वेयर विवेकानंद जी ट्राई टू कन्वे द प्रीचिंग्स विथ हेल्प ऑफ हिज डूइंग्स, विथ हेल्प ऑफ हिज एक्शंस, नॉट बाय वर्ड्स। तो इस विश्व की दो सत्ताएं हैं, एक अच्छाई की सत्ता है और एक बुराई की सत्ता है, द अच्छाई सत्ता विल डोमिनेट द बुराई सत्ता व्हेन वी ट्राई टू गो इनटू मनन एंड चिंतन ऑफ द सेल्फ, स्वयं के अंदर जब हम झांकते हैं, अपने अंदर से बुराइयों को खोजते हैं। देखिए आपको भूख लगी है तो क्या खोजेंगे, भोजन, प्यास लगी है तो पानी, इसका मतलब क्या हुआ कि जैसे ही पानी मिलेगा तो आपकी प्यास बुझ जाएगी, यानी प्यास समाप्त हो जाएगी, तो जब मुझे अपनी बुराई खोजने का मन होगा, उत्कंठा होगी, व्हेन इट विल यू नो द बर्निंग डिजायर विल बी देयर इनसाइड मी टू सर्च द बुराई, तो एक बुराई ढूंढूंगा एंड देन वो बुराई समाप्त हो जाएगी, जैसे प्यास लगने पे पानी पिया और प्यास समाप्त हो गई, वैसे ही जब मैं बुराई ढूंढूंगा तो दैट बुराई विल वैनिश, वो समाप्त हो जाएगी। तो हम 100 बुराइयों में से अब केवल 99 बुराइयों को ही ढूंढना बाकी रहेगा। सो दिस इज व्हाट
Swami Vivekananda ji told, and he became Swami Vivekananda after removing, vanishing, destroying all his burais from inside when he was Sri Vivekananda ji. When he was disciple at that time, he tried to do it. किसी आप ऐसा नहीं कह सकते कि किसी मनुष्य में कोई बुराई ही नहीं होती है. स्वामी विवेकानंद स्वयं लिखते हैं, आई विल टेल यू, वो स्वयं उन्होंने कहा दो तीन जगह पे कि जब मुझे अच्छाई का एहसास हुआ तब मुझे बुराई पता चलती है, यू नो. सो फ्रॉम दिस स्लाइड नंबर वन वी आफ्टर डिस्कशन ऑफ से 20 मिनट्स What we are going to carry, so one, हम किसी दूसरे को जज करने का प्रयत्न नहीं करेंगे, नंबर एक. नंबर दो, किसी दूसरे की बुराई नहीं ढूंढना है, हमें स्वयं की बुराई ढूंढना है. क्यों? क्योंकि हम इतने पवित्र महान व्यक्तित्व स्वामी विवेकानंद जी के चेयर पे आज हम इंटरेक्शन कर रहे हैं, तो हमें सोच की जो दिशा है वो बदलनी है और हमें अपने जीवन में उत्तम दशा को प्राप्त. सो आई एम समराइजिंग दिस पेज नंबर वन विद दिस वन वर्ड. सोच की नई दिशा को अपनाएं कि हमारे अंदर से बुराई को ढूंढना है, उसे समाप्त करना है, एंड हमें जीवन के उत्तम दशा यानी द एक्सीलेंट स्टेटस के तरफ अग्रसर होना है, आगे बढ़ना है, खड़े नहीं रहना है. सी अंटिल एंड अनलेस यू गेट इट, डोंट स्टॉप. किसको ना प्राप्त करें? अंतिम अवस्था. अंतिम अवस्था यानी मृत्यु नहीं, मृत्यु के बाद तो कुछ प्राप्त ही नहीं हो सकता है, उसके पहले ही प्राप्त होगा. सो अनुभूति से प्राप्त होगा, नॉट अनुभव. सी अनुभव इज बेस्ड ऑन आवर सेंसेस, आप जानते हो ना, 10 सेंस प्लस दो और, तो इस तरह से बहुत सारे सेंसेस हैं. तो सेंसेस गिव यू एक्सपीरियंस, अनुभव, बट हमें अनुभूति प्राप्त करना है, रियलाइजेशन की ओर जाना है. तो रियलाइजेशन स्वयं से स्वयं को प्राप्त होगा. विवेकानंद जी टोल्ड एट वन प्लेस कि हमें अनुभूति हुई, आप सुनना ध्यान से, हमें अनुभूति हुई, अनुभव नहीं. अनुभव मतलब क्या हुआ? आई विल टेक, चलो 30 सेकेंड और ले लेते हैं यहां पे. अनुभव का अर्थ क्या हुआ? हाथ पे मेरे आकर के मच्छर ने काट लिया तो मुझे अनुभव होगा, लेकिन मच्छर काट के उड़ गया, ठीक हो गया, अगली बार मच्छर आकर के बैठ रहा उससे पहले ही उसके पेन का, उसके जो कुछ भी उसके रिएक्शंस हैं, उनका अनुभव का जो ज्ञान है वो मेरे अंदर ऑलरेडी बैठा हुआ. तो मच्छर को देखने से, काटने से पहले ही अंदर जो अनुभव रूपी चीज बैठी हुई है, जिसकी अनुभूति मुझे हो चुकी है, वो मच्छर को पहले ही उड़ा देगा. तो अनुभव सेंस पे आता है और अनुभूति सेंस के परे है. अनुभूति इज नॉट अनुभव. तो श्री विवेकानंद जी व्हेन बिकेम स्वामी विवेकानंद जी, उन्होंने कहा कि अनुभूति पर जाओ, अनुभव पर नहीं. तो वी विल मूव with some other points on the concept of not anubhav but anubhuti. एक चीज और यहां बताना रह गया, लाइफ. बहुत सारी लाइफ होती है, इट्स नॉट लाइफ वॉट वी आर लिविंग ओनली. अच्छी लाइफ, बुरी लाइफ, खुश लाइफ, फाइनेंशियल लाइफ, पर्सनल लाइफ, सोशल लाइफ, प्रोफेशनल लाइफ, आत्मिक लाइफ, देर आर सो मेनी काइंड ऑफ लाइफ. नाउ द क्वेश्चन अराइजेस कि आप कौन सी लाइफ आपकी डोमिनेटिंग है. मेनी आर हैविंग वेरी गुड लाइफ बट दे आर लिविंग वेरी बैड लाइफ. अर्थ क्या हुआ? हमें खाने पीने की सारी चीजें हैं, हमारे गुरु से ज्ञान प्राप्त हो रहा है, हमारे परिवार में सब अच्छा है, देश समाज में सब कुछ अच्छा है, भगवान ने अच्छी सोच दी है, हम अच्छा कर रहे हैं, स्वास्थ्य अच्छा है, एवरीथिंग इज गुड, बट आई एम नॉट लिविंग हैप्पी लाइफ, आई एम बैड लाइफ. तो योर गुड लाइफ इज बीइंग डोमिनेटेड बाय बैड लाइफ, सो योर लाइफ इज बैड लाइफ. किसी की पर्सनल लाइफ बहुत अच्छी है बट प्रोफेशनल लाइफ अच्छी नहीं, फाइनेंशियल लाइफ अच्छी नहीं, सोशल लाइफ अच्छी नहीं, एक्सेट्रा एक्सेट्रा.
तो उसकी पर्सनल लाइफ को ये सारों ने डोमिनेट कर दिया. नाउ द क्वेश्चन अराइजेज, विच काइंड ऑफ लाइफ वी आर टॉकिंग अबाउट इज अ क्वालिटी लाइफ. तो श्री विवेकानंद जी फॉलोड द पाथ ऑफ स्पिरिचुअल लाइफ. आपका प्रश्न ये होगा, तो क्या हर व्यक्ति को सन्यासी बन जाना चाहिए? सी, श्रीमद भगवद गीता की वॉज द ओनली फेवरेट बुक, ओनली ग्रंथ विच श्री विवेकानंद जी केप्ट ऑलवेज विथ हिम. ही ऑलवेज ट्राइड टू रीड इट. और विवेकानंद जी एक जगह कहते हैं कि पूरी लाइफ हमने श्रीमद भगवद गीता को पढ़ने का प्रयत्न किया, समझने का प्रयत्न किया, बट स्टिल आई फील आई नीड वन मोर लाइफ टू अंडरस्टैंड वॉट श्रीमद भगवद गीता कन्वेज. श्रीमद भगवद गीता किसको दी गई? इट वॉज गिवन टू ए गृहस्थ, अर्जुन जी को दिया गया. अर्जुन जी क्या संत थे, मॉन्क थे? नो. किसने दिया? एक गृहस्थ ने दिया. हु वॉज द गृहस्थ? इट वॉज श्री कृष्ण. तो श्री कृष्ण वॉज द गृहस्थ हु गेव श्रीमद भगवद गीता टू ए गृहस्थ. देन वाई डू वी से कि ये मॉन्क के लिए है? नो. सो दिस लाइफ वॉट वी आर टॉकिंग अबाउट इज ए स्पिरिचुअल लाइफ. वॉट इज द मीनिंग ऑफ स्पिरिचुअल लाइफ? स्पिरिचुअल लाइफ इज नॉट बियॉन्ड और डिफरेंट फ्रॉम अदर लाइफ. हर एक जीवन के पहलू में एवरीवेयर यू हैव टू फील द स्पिरिचुअलिटी. जैसे वी आर टॉकिंग, वी आर अंडरस्टैंडिंग समथिंग एंड वॉट इज हिडन इन द फॉर्म ऑफ स्पिरिचुअल लाइफ इन इट. सो द मोमेंट यू फील इट, द मोमेंट यू अंडरस्टैंड इट, ऑटोमेटिकली आपकी लाइफ स्पिरिचुअल लाइफ हो जाएगी. आप खेती कर रहे हो, खेती में भी स्पिरिचुअल लाइफ हो जाएगी. व्हाइल यू आर टीचिंग इन द क्लास यू कैन लिव स्पिरिचुअल लाइफ. व्हाइल कुकिंग इन द होम यू कैन लिव स्पिरिचुअल लाइफ. व्हाइल डिस्कशिंग इन ड्रॉइंग रूम विद पेरेंट्स एंड फैमिली यू कैन लिव योर स्पिरिचुअल लाइफ. सो स्वामी विवेकानंद जी फोर्स्ड, ही ट्राइड टू कन्वे अस दैट द लाइफ इज अ क्वालिटी लाइफ ओनली व्हेन इन ऑल द लाइव्स we have spiritual life. So with these words, I'll go to page number 2. And the page number 2 is related to some points which are written over here. You just go through where Safal Sutra, jo humare Vedic Sanatan Parampara mein di gai hai, and the whole world is, you know, facing with the odds. While our Bharatvarsh is now touching upon the apex of progresses in all the walks of the life. And therefore, the Bharat is now on the journey of Anand today. What Anand? Vivek Anand. You know, there are so many meanings of Vivek. If you look into, I have tried to write it over here, Achhi Samaj. The last word I have written over here is अच्छी समझ. आपको यह होगा अच्छी समझ समथिंग इज डिफरेंट? नहीं. विवेक इज अ फॉर्मूला. विवेक इज द मेथड विच हेल्प्स यू टू हैव अच्छी समझ, गुड अंडरस्टैंडिंग. एंड व्हेन विवेक मींस सद्बुद्धि वी गेट, वी स्टार्ट अंडरस्टैंडिंग अदर्स इन अ बेटर वे. सो देयर आर सम वर्ड्स विच आर on the Google as well written, you can click anytime and understand. So Vivekananda told at one place, you have to become Viveki. You have to become Vivekashil, not Vivekashunya. What is the meaning of Vivekashunya? Vivekashunya means you don't have any kind of Vivek. Any kind of Vivek. Now, philosophy says there are some 12 types of Vivek. विवेक के 12 प्रकार होते हैं. फिलोसॉफी सेज, नाउ विवेकानंद जी सेज, यू डोंट ट्राई टू सी व्हाट दोज विवेक्स आर, बट एटलीस्ट यू बिकम विवेकी. विवेकी मींस कॉमन लाइफ. कॉमन लाइफ में अगर आपको आनंद प्राप्त होता है, अच्छा, यू माइट बी नोइंग सुख एंड दुख. विवेकानंद सेज गो बियॉन्ड इट. व्हाट इज द मीनिंग ऑफ गो बियॉन्ड इट? सुख एंड दुख दोनों के परे. तो दोनों के परे कब हो सकता है? When you are Viveki, and therefore his name is Vivekananda. Vivek or Anand. Aisa Vivek, jo aapko
आनंद देता है। आनंद का पर्यायवाची है क्या? आप बता सकते हो? कोई नहीं। आनंद का अपोजिट? कोई नहीं। देर इज नो वर्ड ऑफ अपोजिट, एंड एंटोनिम नहीं है इसका, इसका सिनोनिम भी नहीं है। सो आनंद आनंद है, आनंद आनंद में रहता है। एक बहुत ही बड़ी आपसे बात अच्छी शेयर करनी थी, आई एम ट्राइंग टू। जब हमारे लाइफ में कोई ऐसा दिखता है कि आनंद में है, मौज में है, खुश है, प्रसन्न है, तो हम इतने सीरियस लोग हैं कि हम उसको पागल घोषित कर देते हैं। हम ऐसा बोलते हैं, पागल है, इसको कोई समझ नहीं है। बट माई डियर फ्रेंड्स, द पर्सन हु इज इन आनंद इज विवेकानंद। द पर्सन हु इज इन आनंद हैज विवेक। द पर्सन हु इज आनंद इज इन आनंद इज विवेकशील इज विवेकी। क्यों? क्योंकि सुख दुख के परे है, उसके थॉट प्रोसेस में प्रमोशन मिला, ओके, प्रमोशन नहीं मिला, ओके, है रसगुल्ला मिला, ओके, एंड एटसेट्रा। तो उसे सुख और दुख, दीज आर द टू थिंग्स, विवेकानंद जी सेज कि दीज आर द टू थिंग्स जो मनुष्य को पेंडुलम की तरह प्लस एक्स एक्सिस से माइनस एक्स एक्सिस में ऐसे ऐसे पेंडुलम में हमेशा बिजी रखता है। वाइल अ विवेकी पर्सन क्या होगा, ध्यान से सुनिएगा, यू कैन सी माई हैंड। सो व्हेन लेफ्ट एंड राइट आर इन पेंडुलम, इफ यू आर वेरी नेगेटिव देन टुमोरो यू विल बिकम पॉजिटिव, क्योंकि पेंडुलम है, योर लाइफ इज पेंडुलम बिटवीन पशु एंड देव। वी आर बिटवीन पशु एंड देव, तो वी आर ट्राइंग टू बिकम देव मीन्स पॉजिटिवली, एंड मेनी ऑफ अस आर ट्राइंग टू बिकम पशु ऑल्सो। हर एक में पशु दैट इज तमोगुण एंड सतगुण दैट इज देव दोनों होता है। जब पशु गुण आपके ऊपर हावी होगा मीन्स आप क्रोध में हैं, आप दूसरी दुनिया के व्यक्ति बन गए, सो यू आर इन पशु योनि। पशु योनि मीन्स यू आर विवेक शून्य। देखिएगा द टर्मिनोलॉजी आई हैव रिटन ओवर हियर, आई एम हियर ओनली। सो विवेकानंद जी सेज एट वन प्लेस व्हाइल डिस्कसिंग विथ अदर रिलीजियस हेड्स, अन्य धर्मों के गुरुओं के साथ वो एक जगह चर्चा कर रहे हैं, और ही सेज दिस एग्जाम्पल ही हैज गिवन। उन्होंने कहा कि हम पशु और देव के बीच में हैं, एंड दिस एग्जाम्पल ही हैज टेकन फ्रॉम श्रीमद भगवद गीता। सो एंड श्रीमद भगवद गीता मीन्स इट इज अ वेदांत, वो उपनिषद है। तो उपनिषद मीन्स वॉट? उपनिषद मीन्स निचोड़, उपनिषद मीन्स अमृत, सभी ज्ञान का जो अमृत है, निचोड़ है, जो सार है, इट इज उपनिषद। और श्रीमद भगवद गीता इज वन ऑफ द उपनिषद, तो उपनिषद है। तो उस उपनिषद अर्थात वेदांत में से, अर्थात वेद में से विवेकानंद जी इज टेकिंग दिस एग्जाम्पल एंड ही इज ट्राइंग टू कम्युनिकेट वॉट एग्जैक्टली द ह्यूमन लाइफ इज। तो वो कहते हैं कि पशु एंड देव, तो पेंडुलम नेगेटिव से पॉजिटिव, पॉजिटिव से नेगेटिव, सो ऐसे ऐसे हम घूम रहे हैं। सो द पर्सन हु इज विवेकी इज नाइदर पॉजिटिव नॉर नेगेटिव। वॉट ही सेज, द पर्सन हु इज विवेकी, ही इज और शी इज विवेकी मीन्स नाइदर गोइंग पॉजिटिव नॉर गोइंग नेगेटिव, ही इज स्टेडफास्ट। वो क्या है? स्टेडफास्ट है, मतलब क्या है? वो स्थिर बुद्धि है, स्थिर बुद्धि है। सो आवर पर्पज इज टू गो टूवर्ड्स आनंद, एंड यू आर आनंदिंग, यू आर हैविंग दिस काइंड ऑफ आनंद ओनली व्हेन यू आर विवेकी। एंड व्हाट इज विवेकानंद जी? विवेकानंद इज विवेकानंद। यू ट्राई टू अंडरस्टैंड द मीनिंग ऑफ विवेकानंद। विवेकानंद से रिलेटेड एक स्टेटमेंट आई हैव, आई विल रीड इट, कि इन द प्रेजेंट सिनारियो द न्यू जनरेशन यू नो इज इन्फ्लुएंस्ड विद द लाइफ स्टाइल एंड एजुकेशन सिस्टम। यस्टरडे आई वॉज रीडिंग ए न्यूज पेपर, सो आई सॉ दिस इन गुजराती, सो दे हैड रिटन दैट बिकॉज इट्स विवेकानंदाज बर्थडे कमिंग, सो पीपल आर राइटिंग सो मेनी थिंग्स, सो वन ऑफ द गुजराती राइटर्स हैज रिटन कि विवेकानंद डेडिकेटेड हिज लाइफ टू टीच द यूथ
and effectively imbibed into the present day. So his teachings are now going to the students community. और स्टूडेंट्स कम्युनिटी मीन्स व्हाट? वही तो हमारे भविष्य हैं, वही तो हमारे देश के कर्णधार हैं, वही तो हमारे देश के को अपने कंधों पे, मजबूत कंधों पे उठाने की क्षमता रखते हैं, राइट? हम तो केवल कह रहे हैं, हमें जो सो हमारे विद्यार्थी ही दे आर गोइंग टू, तो इफ दे फॉलो विवेकानंद सिद्धांतास, विवेकानंद प्रिंसिपल्स from various scriptures as well, they can refer, and they are say Ramayana, Mahabharata, Srimad Bhagavad Gita, Vedas, Upanishad, Vedanta, etc. What Vivekananda ji told. Kyo? Kyoki the essence of man lies in his soul, S-O-U-L. So the soulfulness, S-O-L-E, the soulfulness lies in the soul, S-O-U-L. So this is what was written in the Gujarati newspaper. So I thought I should share with you. It's a very lovely sentence. And probably in Times of India, also the same thing was published today. One more thing here I want to tell you related to Viveka Shunya. Most of the time, those who are very learned people, learned means jinke paas bahut sari degrees hain, huh? Do char degree le liya, life mein 50-60 kitab pad liya, दो चार लोग उसका सुनने लगे, जैसे आप मेरा सुन रहे हो, तो वो क्या है, लोगों को विवेक शून्य समझने लगता है. देयर आई हैव एन ऑब्जेक्शन, देयर आई हैव डिफरेंट ओपिनियन. इस पूरे यूनिवर्स में, आई मीन मैं पृथ्वी की बात कर रहा हूं, जीवों की बात तो हम नहीं अभी कर रहे, नॉट टूडे. इस पृथ्वी पे देयर इज नॉट अ सिंगल पर्सन हु इज विवेक शून्य. ये चीज आप ध्यान रखना. वी आर गोइंग टू कैरी दिस these two thoughts of Sri Vivekananda in my opinion, in my words, through you to the community, to the society. कोई भी व्यक्ति विवेक शून्य इस पृथ्वी पर नहीं. क्यों? आपका क्वेश्चन होगा कि नहीं, मैंने बहुत सारे पागलों को देखा है, मैंने बहुत असफल होते हुए लोगों को देखा है, मैंने बहुत डिप्रेशन में आए हुए लोगों को देखा है, मैंने बहुत लोगों को सुसाइड करते हुए देखा है, मैंने बहुत लोगों को मर्डर करते हुए देखा है, मैंने बहुत लोगों को व्यभिचार करते हुए देखा है. तो डोंट यू थिंक दे आर विवेक शून्य पीपल? माय डियर फ्रेंड्स, आंसर इज नो. ये सब विवेक शून्य लोग नहीं, इनके अंदर विवेक है, लेकिन कैसा विवेक पड़ा हुआ है कि वो बाहर से जैसे मिरर पे डस्ट, तो मिरर के ऊपर अगर डस्ट आ गया, एंड इफ यू आर स्टैंडिंग इन फ्रंट ऑफ द मिरर, प्रोबेबली यू विल से, ओह मेरा चेहरा दिखाई नहीं दे रहा है, तो आप काम करने जाओगे तो आप नहीं कर पाओगे, क्योंकि मिरर के ऊपर से डस्ट हटाना आपकी जिम्मेदारी है, इट्स योर रेस्पॉन्सिबिलिटी. सो मिरर इज देयर, गो अहेड सर, नो प्रॉब्लम. समवन टोल्ड समवन, या या, तो मैं क्या कह रहा था, हाँ, सो द डस्ट इज देयर ऑन द मिरर, तो मिरर इज देयर, ध्यान रखिएगा, मिरर इज देयर, विवेक इज देयर, लेकिन जो रिफ्लेक्शन होने वाला था फ्रॉम द मिरर, वो रिफ्लेक्शन समाप्त हो गया. सो मोस्ट ऑफ द टाइम, इसीलिए विवेकानंद जी ने बार बार कहा, मोस्ट ऑफ द टाइम ही हैज ट्राइड टू फोकस अपॉन चरित्र. चरित्र का अर्थ ये नहीं है कि मैं अच्छा बोलता हूं, चरित्र का अर्थ ये नहीं है कि मैं अच्छा दिखता, चरित्र का अर्थ है हम दूसरे को कैसा देखते हैं, दूसरे की दृष्टि में मैं कैसा दिखता हूं. अब ध्यान रखिएगा, मेरी दृष्टि में मैं अच्छा ही हूं, मेरी दृष्टि में दूसरा बुरा हो सकता है, दूसरा विवेक शून्य है, लेकिन क्या उसकी दृष्टि में आप नहीं विवेक शून्य हो? सो विवेकानंद जी सेज, आपका चरित्र निर्माण आवश्यक है. चरित्र का अर्थ ये नहीं कि किसी को बुरी नजर से नहीं देखना और
किसी को गाली नहीं देना, ये तो सामान्य बात है, ये तो सिंपल अंडरस्टैंडिंग है, बच्चा भी जानता है। लेकिन चरित्र का अर्थ, गहरा अर्थ, अभी मैंने जैसे कहा, दूसरे को विवेक शून्य न देख, चरित्र का अर्थ स्वयं को विवेकशील, विवेकी, विवेकपूर्ण और दूसरे को विवेक शून्य न देखना है। लेकिन विवेकानंद जी ने कहा, इफ यू वॉन्ट टू गेट आनंद, आनंद परमानंद सच्चिदानंदम, तो आनंद से, परमानंद से सच्चिदानंद की प्राप्ति, दिस इज व्हाट इज, सो व्हाट इज द एक्चुअल लाइफ ऑफ श्री विवेकानंद जी व्हेन वी बिकेम स्वामी विवेकानंद जी थ्रू हिज एनलाइटनमेंट्स, steps of enlightenment, stages of enlightenment, through practices, through trainings, through doings, you know, so sacrifices, बहुत सारी चीजें करनी होती है। तो पहले आज हम इस पेज पे आनंद प्राप्त करने का प्रयत्न करेंगे कि now onwards in my life I will try to get आनंद। बहुत सारे टीचर्स को मैंने देखा है, I used to take many lectures and so many things in the classroom, 27 साल से यही काम, so हमारे लेक्चर को हम बर्डन समझ लिए, तो आनंद की प्राप्ति नहीं होगी। हमारे एडमिन वर्क को मैंने हार्ड वर्क समझ लिया, तो आनंद की प्राप्ति नहीं होगी। तो जो भी काम हम कर रहे हैं, जो भी असाइनमेंट है, उसमें हमें आनंद की प्राप्ति करनी। जैसे मैं आपसे बात कर रहा हूं, मतलब जस्ट मैं आपसे कन्वे कर, मुझे इतना आनंद मिल रहा है, मुझे इतना अच्छा फील हो रहा है कि मैं कुछ कुछ कर सकता हूं, आई एम डूइंग समथिंग। एक आदमी के एक दिन के लिए, एक घंटे, एक मिनट के लिए उसके विचार में कुछ अच्छा आएगा, ऑलरेडी अच्छा है, उस अच्छे में कुछ ऐड होगा, मुझे उसका आनंद है, आई एम गेटिंग इट, आई एम एंजॉइंग इट, एंजॉइंग नॉट एंजॉइंग, बस आई एम गेटिंग आनंद इन इट, राइट right. तो मुझे आनंद की, तो एनीथिंग आई एम डूइंग आई एम गेटिंग आनंद। तो हम आज से इस पेज से, पेज नंबर 2 से यह सीख कर जाएंगे कि हम कुछ भी करेंगे, कुछ भी करेंगे, ध्यान दीजिएगा, अगर आप बुरा करोगे तो आनंद मिलेगा ही नहीं। ये बहुत ही बहुत बड़ी विडंबना है। प्रभु ने, नेचर ने हमें ऐसा ही नेचर दे रखा है कि आप बुरा करोगे तो आपको आनंद मिलेगा ही नहीं, और जब आनंद मिलने लगे, जब आनंद मिलने लगे, तब आप समझ लेना, एक गारंटी है कि आप अच्छा ही कर रहे, यू विल बी डूइंग गुड, देन ओनली यू विल गेट आनंद, इफ यू आर डूइंग बैड यू विल नॉट गेट आनंद। आनंद की परिभाषा डिफरेंट है, तब आप समझ लेना कि हमारे अंदर थोड़ा सा विवेक प्राप्त हो गया, दोबारा आनंद मिलने लगा, थोड़ा और विवेक प्राप्त हो गया, तीसरी बार आनंद, क्योंकि आनंद इंद्रियों के परे है। आनंद न द, ये तीनों घटनाएं अलग अलग हैं, फिर हम बात करेंगे और भी डिटेल में कि नद क्या होता है, द क्या होता है, आ क्या होता है और आनंद क्या है। तो जब आप उस के इंद्रियों के परे जाते हो तभी आनंद मिलता है, जब आप प्रशंसा और द्वेष के बाहर जाओगे तब आनंद की प्राप्ति होती है, तब तक आनंद नहीं मिलेगा, और आनंद नहीं है यानी विवेक अभी तक आना बाकी। सो द मीनिंग इज देर इज नो पर्यायवाची, देर इज नो सिनोनिम, और सिनोनिम नहीं है तो एंटोनिम नहीं हो सकता है ना, अगर प्रकाश है तभी अंधकार होगा ना, तो पर्यायवाची नहीं है तो उसका अपोजिट कहां से आएगा, तो जब सिनोनिम नहीं है तो एंटोनिम कहां से आएगा। आप जानते हो आनंद के पर्यायवाची ढूंढने का लोगों ने प्रयत्न किया लेकिन प्राप्त नहीं हुआ, सो पीपल डिड नॉट, क्यों, क्योंकि आनंद इज नॉट एन एक्टिविटी। अब समझो, आनंद इज अ रियलाइजेशन, आनंद इज एक्चुअलाइजेशन, आनंद इज नॉट विजुअलाइजेशन, आनंद इज नॉट इमेजिनेशन, आनंद इज फीलिंग, आनंद इज इनसाइड, इट इज नॉट आउटसाइड, एंड देयरफॉर आनंद का कोई दूसरा शब्द नहीं है, और चूंकि शब्द नहीं है तो पर्यायवाची और एंटोनिम वगैरह तो हो ही नहीं सकता है। सो दिस इज व्हाट टुडे आई वांटेड टू कन्वे यू थ्रू दिस, इससे रिलेटेड एक वैल्यू एजुकेशन पे विवेकानंद जी ने ट्राई टू से कि रियल एजुकेशन इज वैल्यू एजुकेशन एंड वैल्यू एजुकेशन इज रियल एजुकेशन। आप ध्यान से समझना, यहां पे रियल और वैल्यू बोथ आर इंपॉर्टेंट।
So he told for teachers and for the entire society, for the students as well, ki until and unless your education is value education, until and unless your education is real education, matlab value education kab hoga, value education jab hoga tab ye real education. To unhone kaha ki iske andar values add karna hai. To main isse related aapko abhi 2-3 sentences batata hu, what I have got from UGC website, to just communicate and convey to you ki unhone kya kaha. So in 1886 also Radhakrishnan quoted the same thing. Then after in 1886 it was quoted, then in 1920, then in 1946, then 1986, and then 2020 also, even in 2019 NEP draft policy, the same thing has been repeatedly told for education system. So page number 3, let me take, where I will come to the core theme of shikshak and shiksha. Shikshak and shiksha. Aap kahenge, sir, we all are shikshak, we all are in uch shiksha, we all are in shiksha system. So we know what is shikshak, and we know what is shiksha, what we know what is uch shiksha. So thoda iske upar hum manan manthan kiya jaye. और मनन मंथन के बाद हम वी विल कम टू नो कि एक्चुअली आर वी इन शिक्षा, आर वी इन उच्च शिक्षा, आर वी शिक्षक, शिक्षक शिक्षक है. मैं कभी भी शिक्षक का असम्मान हो, शिक्षक को कोई कुछ कह जाए, शिक्षक के लिए कुछ कोई कर जाए, वो मुझसे सहन नहीं होता है. शिक्षक मेरे लिए प्रभु है, शिक्षक मेरे लिए पूज्य है, और शिक्षक ही मेरा रोल मॉडल. सो शिक्षकों को मैं अति सम्मान की दृष्टि से उनका स्वागत करता हूं, उनको कभी भी वेटिंग में नहीं रखते. शिक्षक अगर हमारे द्वार पे आते हैं, मेरे ऑफिस में आते हैं, या शिक्षक का कोई भी रिक्वायरमेंट है, तो उसको कभी भी हम तिरस्कार की दृष्टि से नहीं डील करते हैं. शिक्षक हमारे लिए सब कुछ है. शिक्षक मीन्स एवरीथिंग. ठीक है. So what I actually want to convey over here is Shikshak Shri Vivekanand Ji ki drishti mein, Shikshak Shri Mad Bhagavad Gita ki drishti mein, kya Shikshak aaj hamare samaj mein kya hai, aur Shikshak hamari policies mein kya hai. Theek hai. Shikshak hamare 2047 ke liye kya hai, Shikshak hamare kisi bhi सस्टेनेबल पॉलिसी, आत्मनिर्भर भारत, या किसी भी स्कीम पॉलिसी के अंतर्गत किस तरह का रोल प्ले कर रहा है. शिक्षक श्रीमद् भगवद गीता से जो श्री विवेकानंद जी के तक आया, और आज वो हमारे समाज तक आया, और आज वो हमारी पॉलिसी तक आया, तो ये पूरा का पूरा जो जेड क्रॉस है, जो जेड सिस्टम है, उसमें शिक्षक और विवेकानंद जी किस तरह से घुले मिले हैं, किस तरह से ये दोनों एक दूसरे का सहयोग कर रहे हैं, एंड किस तरह से इनके कारण उच्च शिक्षा गुणवत्ता शिक्षा की तरफ अग्रसर हो रही है. सो क्वालिटी एजुकेशन किस तरह से आ रहा है, हाउ वैल्यू एजुकेशन एंड हाउ रियल एजुकेशन आर गेटिंग इंटीग्रेटेड विथ वन अनदर एंड ईच अदर ऑल्सो, क्योंकि अलग अलग प्लेटफॉर्म है, तो जब तक ईच अदर नहीं होगा, वन अनदर पॉसिबल नहीं है. तो से उच्च शिक्षा से शिक्षक, उच्च शिक्षा से शिक्षा, तो शिक्षा से उच्च शिक्षा से शिक्षक, शिक्षक से गुणवत्ता, गुणवत्तापूर्ण शिक्षा, गुणवत्तापूर्ण शिक्षा से श्रीमद् भगवद गीता, श्रीमद् भगवद गीता से एक्सट्रैक्ट्स टू एंड बाई श्री विवेकानंद जी, दैट इज स्वामी विवेकानंद जी. देन फ्रॉम देयर इट गोज टू वेरियस पॉलिसीज बिफोर इंडिपेंडेंस एंड आफ्टर इंडिपेंडेंस, एंड देन अप टू दिस एनईपी 2020, दैट इंक्लूड्स एवरीथिंग, नैक, एनबीए, ये सब उसमें आ जाता है, उसमें कुछ वो अछूता नहीं है. सो दिस एंटायर यू नो स्फियर, ये पूरा का पूरा जो ये
पूरा स्फीयर है उसमें शिक्षक इज इन द केंद्र, शिक्षक इज एट द सेंटर, पाइवोटल है, एंड दैट इज व्हाट श्री विवेकानंद जी हैज कवर्ड। आप कभी उनकी जो टीचिंग्स हैं, बहुत सारी टीचिंग्स दिया है, बट शिक्षक और शिक्षा के ऊपर ही हैज रिटन सो मच, ही हैज स्पोकन सो मच। सो मच मीन्स एवरीथिंग यू कैन से, एंड दैट इज क्यों उन्होंने कहा कि ये बैकबोन। अगर हमारा शिक्षक, हमारी शिक्षा बैकबोन जो है इस समाज की, अगर वो सुदृढ़ नहीं होती है, अगर वो गुणवत्तापूर्ण नहीं होता, गुणवत्तापूर्ण का मीन्स क्या है कि हमारे हर एक टीचिंग में एक्सपीरियंशियल नॉलेज होना चाहिए, इट इज नॉट थियोरेटिकल नॉलेज, एक्सपीरियंशियल नॉलेज। तब तक परफॉर्मेंस ओरिएंटेड नहीं होगा, तब तक हमारी उच्च शिक्षा या शिक्षा, उच्च शिक्षा का शिक्षक या शिक्षक गुणवत्तापूर्ण नहीं होगा, एंड इज क्वालिटी ओरिएंटेड नहीं। एंड दिस इज व्हाट श्रीमद् भगवद गीता प्लस द टीचिंग्स फ्रॉम श्रीमद् भगवद गीता टेकन बाई श्री विवेकानंद जी एंड पास्ड ऑन टू अस इन हिज वर्ड्स विथ हिज एक्सपीरियंसेस विथ हिज रियलाइजेशन विथ हिज इंटेंशन। सो दिस इज वेयर 2047 वी कैन, अदरवाइज इट इज नॉट पॉसिबल। सो इट इज आवर रेस्पॉन्सिबिलिटी, इट इज आवर कोर ड्यूटी, इट इज आवर मॉरल ड्यूटी, इट इज आवर वैल्यूएबल यू नो कॉन्ट्रीब्यूशन विच कैन लीड भारत टू विकसित भारत बाई 2047, अदरवाइज इट इज नॉट पॉसिबल। सो माई अर्ज फ्रॉम दिस पेज इज डिफरेंट देन वॉट इट वॉज फ्रॉम 1 and 2। On this page, let me start from the bottom and then we will go on to the top. See, we don't have decided our destination till today. Vivekananda ji told, at many places he told, dhyaya, dhyaya ko decide karo. What is your dhyaya? Dhyaya is not lakshya. Dhyaya and lakshya are different. Dhyaya is qualitative. Lakshya may be only quantitative. So dhyaya and lakshya both are two streams and their directions are different. To bola dhyaya tak pahunchna hai, to you have to follow different direction. I mean, say uske steps different. And aapko lakshya tak pahunchna hai, to lakshya ke liye aapke directions different hai. Now, I want to go to the lakshya. So my primary criteria will be different. Resources will be different. Chahe wo resource materialistic ho, chahe wo resource aapka immaterialistic ho, wo resource available ho, ya resource aapko avail karna baki ho. Phir utilization of the resource towards getting the lakshya. Various facilities and amenities, they all are external. They all you have to borrow, you have to get from somewhere, and it is more or less maximum, in the maximum form, it is quantitative. So towards reaching your lakshya in the teachings of Shri Vivekananda ji are more or less related to our physical world. It's more or less related to our thought, trainings we have got from the external sources, some experiences from the senses. While dhyaya, now dhyaya is something which is not one. Lakshya, ek lakshya ki prapti ke baad, dusra lakshya prapt karne ke liye manushya prayatn prarambh karne lagta hai. तो एक लक्ष्य, दो लक्ष्य, तीन लक्ष्य, देयर आर सो मेनी लक्ष्य आज इन योर लाइफ, राइट? नाउ इन वन लक्ष्य देयर विल बी सम स्मॉल लक्ष्य, एक लक्ष्य के साथ में दो तीन छोटे छोटे लक्ष्य भी जुड़े होते हैं, 1, 2, 3 उसको सपोर्ट करने के लिए। तो एक लक्ष्य प्राप्त हो गया, हाँ वी बिकम हैप्पी, अरे चलो हमको 100 लाने थे, 100 में से चलो मुझे 15 तो मिल गया, यानी पार्ट ए आई हैव कंप्लीटेड। जैसे हम प्रोजेक्ट करते हैं, हाँ, तो सपोज हम कोई सैटेलाइट डिजाइन कर रहे हैं, चूंकि मैं
space researcher who is space scientist, so I can give that example only. So suppose मैं एक satellite design कर रहा हूँ, so some parts I could design, तो मुझे आनंद मिले, I'll be happy कि मेरा एक लक्ष्य मिल गया, मैं बहुत खुश हो जाऊंगा. Then second, then third, लेकिन actual लक्ष्य क्या था? To have the whole satellite. तो एक लक्ष्य को प्राप्त करने के लिए there will be so many lakshas. लक्ष्य वन, लक्ष्य टू, लक्ष्य थ्री, लक्ष्य फोर एंड सो. तो देर बी सब कंपोनेंट्स ऑफ वन सेट. तो एक सेट के अंदर बहुत सारे कंपोनेंट्स होंगे और कंपोनेंट्स के सब कंपोनेंट्स होंगे. सो एक लक्ष्य हुआ, तो सैटेलाइट डिजाइन करना एक लक्ष्य हो गया. दूसरा लक्ष्य, मुझे मेरे बिटिया की शादी करनी है, तो एक लक्ष्य वो भी हुआ. तो उसमें क्या होगा? तो देर आर सो मेनी थिंग्स. तो लक्ष्य वन, लक्ष्य टू, लक्ष्य थ्री, तो देर विल बी हंड्रेड्स ऑफ लक्ष्य. दे विल When compiled, will give one लक्ष्य. तो एक लाइफ में एक मनुष्य के बहुत सारे लक्ष्य होते हैं. दुर्योधन का लक्ष्य था कि हमें हस्तिनापुर प्राप्त नहीं करना, प्राप्त तो था ही, हस्तिनापुर में पांडव आ ना सके और पांडवों का सर्वनाश हो जाए, वो उसका लक्ष्य था. आप समझो पांडवों का लक्ष्य क्या था. पांडवों का लक्ष्य दुर्योधन एंड कौरवों को मारना नहीं था, पांडवों का लक्ष्य था उनको ठीक करना और उनको बोलना कि मुझे पांच गांव दे दो. तो लक्ष्य अलग अलग हो गए, लेकिन ध्येय श्री कृष्ण का ध्येय था. श्री कृष्ण का लक्ष्य नहीं था. मैं शायद आपको ज्यादा बोर करने का की चेष्टा तो कर रहा हूं, बट मुझे लगता है इफ आई डोंट स्पीक दीज एग्जाम्पल्स आई विल नॉट जस्टिफाई माई ओन सेल्फ. मुझे स्वयं आनंद नहीं मिल पाएगा, तो मैं थोड़ा स्वार्थी हो गया हूं. सो कृष्ण का ध्येय था, कौरवों का और पांडवों का लक्ष्य था. आप समझना, इसीलिए देर वॉज लक्ष्य गृह, एक घर बनाया गया था, एक खैर उसका इतिहास. सो द क्वेश्चन इज आपका ध्येय क्या है. सो श्री विवेकानंद जी इन द फॉर्म ऑफ स्वामी विवेकानंद जी फोकस इज ऑन ध्येय. आप देखो नीचे की लाइन में मैंने एक शब्द लिखा है ध्येय. Very lovely word it is. And on the occasion of, on this pious occasion of celebrating Sri Vivekananda Ji, Swami Vivekananda Ji, agar hum dhyay nahi samjhe, to humara ye celebrate karne ka jo lakshya hai, wo adhura rah jayega. So we are celebrating we are trying to achieve the lakshya. Dhyay to kuch aur hoga. To dhyay to aap decide karo. Har vyakti ka ek hi dhyay hota hai. जो श्री विवेकानंद जी का ध्येय था, जो द्वारकाधीश भगवान श्री कृष्ण का ध्येय था, सब सब ऐसे लोगों का ध्येय तो एकमात्र होता है, लेकिन लक्ष्य अलग अलग होते हैं. इसलिए जब क्वालिटेटिव हम जाएंगे, अब ध्यान दीजिए, क्वालिटेटिव और ध्येय हमने एक कलर में लिखा है, ठीक है, एंड डायरेक्शन हमने रेड कलर से लिखा है. तो इस रेड कलर को ऊपर ले जाता हूं नाउ मॉडर्न इंडिया की ओर, ठीक है. सो हमारा जो डायरेक्शन है, से फॉर एग्जांपल नायक का लक्ष्य क्या है, नायक का ध्येय क्या है, क्वालिटी एजुकेशन पूरे वर्ल्ड में दे देना, पूरे भारत में दे देना, दैट इज व्हाट इज और एनईपी सेज, एसडीजी सेज, विकसित भारत सेज, आत्मनिर्भर भारत सेज, और ऑल पॉलिसीज, ऑल टीचर्स, प्रीचर्स, दे ऑल से कि हमारा ध्येय है गुणवत्तापूर्ण समाज, गुणवत्तापूर्ण शिक्षा. ये कब संभव है? तो लक्ष्य के माध्यम से. तो लक्ष्य क्या है? अभी हम केवल 19% लक्ष्य प्राप्त कर सके हैं मॉडर्न इंडिया में, जहां नैक एक्रेडिटेड केवल 19% ही संस्थाएं हैं. अब हमें 100% लक्ष्य प्राप्त करना है. और ध्येय तो अच्छा, इसकी ब्यूटी देखो आप. आई हैव सीन बहुत सारी यूनिवर्सिटीज सब नैक हो गए, कॉलेजेस नैक हो गए. अब क्वेश्चन ये खड़ा होता है, तो क्या ध्येय प्राप्त हो गया, नैक ए प्लस, ए डबल प्लस भी मिल गया, तो क्या 100% क्वालिटी ओरिएंटेड हो गए? तो इंस्टीट्यूट इटसेल्फ सेज कि अरे यार नहीं, मेरा तो ए डबल प्लस है, लेकिन हम 100% गुणवत्तापूर्ण नहीं, ठीक है. तो अभी तो लक्ष्य बाकी है, हैं? अभी तो सुबह होनी बाकी है, अभी तो सूर्योदय बाकी है, अभी तो सूर्योदय की किरणें दिखाई दे रही है. So our लक्ष्य and our ध्येय are not same. लक्ष्य जब ध्येय में परिवर्तित हो जाएगा, तब आप भी विवेकानंद बन जाओगे. विवेकानंद के रास्ते पे चलना पड़ेगा. You have to follow the path, the activity, the actions, the thought process, the opinion, the ideas,
उनके विचारों के रास्ते पे चलना पड़ेगा, और जब विचार आने प्रारंभ होंगे तो वो आपके हैबिट में आ जाएगा। आप जानते हो वो अंग्रेजी वाले भी कुछ बोलते हैं कि मैन मेक्स द हैबिट एंड हैबिट मेक्स द मैन, यहाँ मैन वुमन सब आ गए। मैं फिजिकल बॉडी यहाँ की बात नहीं कर रहा हूं, पुरुष की बात कर रहा हूं। पुरुष मीन्स वॉट, विच रिसाइड्स इन योर बॉडी। तो चाहे वो पुरुष स्त्री के शरीर में हो, चाहे वो पुरुष पुरुष के शरीर में हो, है ना, हैं तो दोनों पुरुष। तो हियर ये कह रहा है कि अगर मैं आज वेद अभ्यास के नाम से पहचान में लोग जानते हैं मुझे, और कल मैंने रात को एटीएम चुरा लिया, रात भर मेहनत किया और जाके एटीएम चुरा लिया, तो कल से लोग मेरे मुझे वेद व्यास नहीं, मुझे लोग चोर के नाम से बुलाए। क्यों? क्योंकि मेरी आदत क्या थी, चोर की थी। तो पहले मैंने चोरी का काम किया, बाद में उस चोरी की हैबिट ने मुझे मेरा नाम बदल दिया। तो पहले मैन मेक्स द हैबिट और फिर हैबिट मेक्स द मैन। तो पहले मैंने चोरी की आदत डाली, फिर चोरी ने मुझे नया रूप दे दिया। So now I am not Vedavyas, but now I am chor after breaking the ATM. ATM में से चोरी करने के बाद newspaper में बड़े बड़े अक्षरों में I am famous. फिर पुलिस मुझे ले गई। तो the meaning is कि हम जब ध्येय को decide करेंगे तो वो हमेशा qualitative होगा। जब भी ध्येय decide करोगे it will always be 100% quality. जो लोग मैनेजमेंट एंड ह्यूमैनिटीज में रिसर्च करते हैं पीएचडी, वो क्वांटिटेटिव एंड क्वालिटेटिव दोनों पे फोकस करते हैं। सो आवर डायरेक्शन हु विल डिसाइड। नाउ द लास्ट क्वेश्चन ऑफ दिस पेज कि हु विल डिसाइड द डायरेक्शन। तो माय डायरेक्शन यू कैन नॉट डिसाइड, योर डायरेक्शन आई कैन नॉट डिसाइड। विवेकानंद जी सेज सेल्फ रिलायंट बनो, स्वयं के ऊपर भरोसा करो, स्वयं से स्वयं का मार्गदर्शन करो। ज्ञान बाहर नहीं, ज्ञान अंदर छिपा हुआ। अब क्वेश्चन ये उठता है, सॉरी हाँ, अब इस पे 30 सेकेंड और ले लेते हैं, क्योंकि तो है ही बात ऐसी कि वी कैन नॉट फिनिश इन वर्ड्स ओनली, फटाफट खत्म ही नहीं होता है। सो विवेकानंद जी से कि ज्ञान बाहर नहीं अंदर है। अब आप बोलोगे कि नहीं सर, कलर बाहर है, आसमान बाहर है, पानी बाहर है, धरती बाहर है, लोग बाहर है, स्क्रिप्चर बाहर है, सुविधाएं बाहर है, सब कुछ तो बाहर से ही ज्ञान प्राप्त होता है। यू आर राइट, यू आर वेरी राइट, आप गलत नहीं है। ज्ञान के बहुत सारे पार्ट्स, मैं थोड़ा सा इसमें आगे जब जाऊंगा तो आपको कभी ज्ञान के ऊपर ही केवल हम चर्चा कर सकते हैं। एक्चुअली ज्ञान के अनेकों प्रकार है। ज्ञान के लगभग लगभग 30 प्रकार होते हैं, 30। इसीलिए विवेकानंद जी ने कहा कि ज्ञान जो है वो आपके अंदर छिपा है। अगर आपके भाषा में मैं देखूं कि ज्ञान तो बाहर है, तो ज्ञान विल बी अनंत, इनफाइनाइट। ट्री से अनदर ज्ञान प्राप्त होगा, नदी से अनदर ज्ञान प्राप्त होगा, पहाड़ से अनदर ज्ञान प्राप्त होगा, एटसेट्रा। तो इनफाइनाइट इनफाइनाइट हो गया ज्ञान। ज्ञान के फिलोसॉफिकली 30 प्रकार होते हैं, कहीं कहीं पे 33, 34 भी मिलता है। तो ये जो 33 प्रकार हैं, दे आर द मेन। आपने सुना है इतने कोटि देवता है, 30 कोटि, 40 कोटि, 50 कोटि देवता है। हर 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 ज्ञान का एक देवता है। जैसे आपने प्रेयर किया तो मां सरस्वती है, आपने स्वास्थ्य के लिए किया तो स्वास्थ्य के देवता है, आपने तेज के लिए यश के लिए किया तो सूर्य नारायण एक देवता है, गायत्री में 24 प्रकार के देवता हैं। सो कहने का अर्थ क्या हुआ कि जैसे जैसे ज्ञान के बारे में आप जानना चाहते हैं, वैसे वैसे अंदर से आपको वह ज्ञान प्राप्त होता है। तो विवेकानंद जी सेज हे मनुष्यों, यहां पे ध्यान रखिएगा, उनके वाक्य के शब्द भी इतने ही जबरदस्त हैं, एकदम सीधे हृदय तक जाते हैं और माइंड को तो छूता भी नहीं। हे मनुष्यों, हे जीवात्माओं, ऐसा शब्द वो बोलते हैं, हे जीवात्माओं, हे मनुष्यों, आत्मा में छिपे ज्ञान को उजागर करो। यू नो अब ज्ञान यहां नॉलेज नहीं, इट इज नॉट नॉलेज, इट इज नॉट इंफॉर्मेशन, खैर वो तो हम सब जानते हैं। But that knowledge is not there in the soul.
क्योंकि वो जन्मों जन्मों से है. दिस इज व्हाट श्रीमद् भगवद गीता एंड विवेकानंद जी सेज. ठीक है, श्री विवेकानंद जी पे आप जानते हो लगभग 30+ लोगों ने पीएचडी किया है. सो द थीसिस इज अवेलेबल एट मेनी प्लेसेस. जब आप उसे देखोगे तो ज्ञान और ध्येय को विवेकानंद जी कनेक्ट करते. वो क्या कहते हैं, वेन यू विल गेट एनलाइटेंड फ्रॉम इनसाइड, नॉलेज नहीं, वेन यू गेट एनलाइटेंड फ्रॉम इनसाइड, मतलब जब आत्मा से आपको ज्ञान की प्राप्ति होगी, देन यू विल कम टू नो कि हमारा ध्येय क्या है. अब ये सेंटेंस खुद में क्वेश्चनेबल है लोगों की दृष्टि में. वाई, अब ध्यान से थोड़ा सुन लीजिएगा. जब हमें अंदर से आत्मा से ज्ञान की प्राप्ति होगी, मैं सिंपल भाषा में बोलता हूं, जब हमें आत्मिक ज्ञान की प्राप्ति होगी तो हमें पता चलेगा कि ध्येय है क्या. अब ध्येय क्या है या किस ध्येय को प्राप्त करना है, दोनों अलग अलग. वन, व्हाट इज ध्येय, अनदर व्हाट काइंड ऑफ ध्येय आई एम मेड फॉर, आई एम हियर ऑन दिस अर्थ, दिस इज व्हाट इज द मीनिंग ऑफ स्वामी विवेकानंद जी, एंड ही हैज टेकन इट फ्रॉम श्रीमद् भगवद गीता. ही सेज, उनके अनुसार, अभी तक मुझे, ध्यान से सुनिएगा, विवेकानंद जी जब स्वामी विवेकानंद जी बन जाते हैं तो ही सेज कि अभी तक मुझे मेरे ध्येय की खोज जारी है. आई एम इन सर्च ऑफ ध्येय. जब स्वामी विवेकानंद जी कह रहे हैं कि मैं ध्येय को प्राप्त करने के लिए मैं सपने देख रहा हूं, प्रयत्न कर रहा हूं, कोशिश कर रहा हूं, इधर से उधर से पढ़ रहा हूं, ध्यान कर रहा हूं, लोगों से चर्चा कर रहा हूं, लोगों से नॉलेज, लोगों से इंटरेक्शन के बाद जो समझ रहा हूं उसको अप्लाई करने की कोशिश कर, व्हेन स्वामी विवेकानंद जी सेइंग कि मैं ध्येय को खोज कर रहूंगा, तो क्या हमारी ड्यूटी नहीं बनती है, हमारी जिम्मेदारी नहीं बनती है कि हम भी उस ध्येय को प्राप्त करने का प्रयत्न करें? तो उस ध्येय को प्राप्त करने के लिए क्या करना पड़ेगा? स्टेप नंबर वन, पहले तो आपकी लाइफ क्वालिटेटिव बनानी पड़ेगी. क्वालिटेटिव लाइफ के अलावा कोई चारा नहीं है. सो मेक योर लाइफ क्वालिटेटिव. एक एक एक्शन. अब किसी ने बोला कि आज तो मैंने अलार्म लगाया है और आज मैं कुछ भी करके 4 o'clock 4 AM को तो उठ जाऊं. भाई साहब, शाम को जब आप सोए थे तो अलार्म लगाए थे और जब सुबह अलार्म बजा तो आपने आंख बंद किए किए एक हाथ से अलार्म के ऊपर एक थप्पड़ दिया, द अलार्म बंद हो गया. यू हैव शट द अलार्म, अलार्म बंद हो गया. अब मेरा आपसे क्वेश्चन, इसमें क्वालिटी किधर है? वेयर इज द क्वालिटी? आप ध्यान रखना, ध्येय को प्राप्त करना हमारा ध्येय है, हम उधर जा रहे हैं, लेकिन उसके पहले एक एग्जाम्पल लिया, आपने अलार्म को बंद कर दिया. माई क्वेश्चन इज, क्या आप वही व्यक्ति हैं जो शाम को अलार्म लगाए थे? क्या आप वही व्यक्ति हैं जिसने ये सोचा था कि हम सुबह अलार्म 4 बजे का जब बजेगा तो उठ जाऊंगा? आंसर इज नो. आप वो व्यक्ति रहे ही नहीं. नाउ यू आर नो मोर द सेम पर्सन हु स्लेप्ट एट 10 o'clock एंड हु नाउ एट 4 o'clock. सो बोथ आर नॉट सेम, दे आर डिफरेंट. तो अब क्वेश्चन ये हुआ कि जब आप स्वयं 4-5-6 घंटे में इतने चेंज हो गए, वेयर इज द क्वालिटी? जब यू आर नॉट कंसिस्टेंट इन योर बिहेवियर, यू आर नॉट कंसिस्टेंट टूवर्ड्स मेकिंग योर बिहेवियर क्वालिटेटिव. जब आप क्वालिटी से कॉम्प्रोमाइज इतना जल्दी जल्दी फटफट करने लगते हो, चाल से चलेगा, चला लेंगे, इस तरह का जब एटीट्यूड डेवलप आपके अंदर हो चुका है, तो आप जब क्वालिटी से मुंह मोड़ चुके हो, दिशा परिवर्तन हो गया, योर डायरेक्शन यू टर्न हो गया है, शाम को आप बड़े क्वालिटेटिव थे, सुबह 4 बजते बजते आपकी क्वालिटी समाप्त हो गई, तब आपका ध्येय कहां से मिलेगा? ध्येय की शोध, ध्येय का खोज आप चालू कैसे रखोगे? आपका ध्येय तो मिट्टी में धूमिल हो गया, मलियामेट हो गया, तो आप क्वालिटेटिव लाइफ जी नहीं रहे हो. क्वालिटी से आपने अपना डायरेक्शन चेंज कर दिया. देयरफॉर इस स्लाइड से हम दो चीज केवल लेकर के आगे बढ़ेंगे, लाइफ में इंप्लीमेंट करेंगे. वन, टू मेक माई लाइफ क्वालिटेटिव,
थ्रू प्रैक्टिसेस, नॉट बाय सेइंग, कहने से नहीं, कहने से कोई आपका सुनता नहीं है, बट द मोमेंट यू प्रैक्टिस पूरी दुनिया सुनती है, पूरी दुनिया देखती है, आपके बच्चे देखते हैं, आपके स्टूडेंट्स देखते हैं, कलीग्स देखते हैं, और वो आपसे सीखते हैं, तो इट बिकम्स योर ध्येय, अदरवाइज यू आर नॉट अ पर्सन ऑफ ध्येय. देयरफॉर दिस थिंग वी विल कैरी इन आवर लाइफ. फॉर द नेक्स्ट स्लाइड. अब एक क्वेश्चन ये उठता है, बहुत ही मजेदार है, कि यस, ये कुछ सेंटेंसेस हमने लिखा है आपके लिए, जस्ट टू रीफर इट. आप थोड़ा इसको देखेंगे तो आपके दिमाग में एक नया प्रश्न खड़ा होगा. आई विल रिक्वेस्ट अशोक जी और समवन, ये दिख रहा है, जी सर, जी ओ वेरी नाइस, जी जी, थैंक यू. जस्ट ट्राई टू गो थ्रू, जस्ट ट्राई टू रीड. मैं सबका सब तो अभी नहीं पढ़ने का प्रयत्न करूंगा, लेकिन आप देखो, आईआईटी खड़गपुर है या यूनिवर्सिटी ऑफ राजस्थान है, एनआईटी नागपुर है, दे फॉलो योग कर्म सुकौशलम. उनका ध्येय उन्होंने लिख रखा है. इस तरह से अगर बिट्स मिश्रा देखते हैं तो सा विद्याया विमुक्तये, उन्होंने अपना ध्येय लिख रखा है. यूजीसी क्या कहती है, ज्ञानम विज्ञानम विमुक्तये. अब ध्यान से सुनना, नैक और एनबीए क्या कहते हैं, उत्कृष्टता साख और प्रासंगिकता एटसेट्रा. मैं थोड़ा सा आपको, बंगाल इंजीनियरिंग कॉलेज क्या कहता है, उत्तिष्ठत जागृत प्राप्य वरान निबोधत. बिट्स पिलानी क्या कहती है, ज्ञानम परम बलम. ध्यान से देखो, मैं सब तो नहीं ले रहा हूं अभी, है ना. आईटी रुड़की क्या कहती है, श्रमम बिना न किमपि साध्यम. इंग्लिश में भी लिख दिया है, दोज हु डोंट नो थोड़ा भी संस्कृत, जिसको नहीं आता है, फॉर देम इंग्लिश इज रिटन. सी, इतना सिंपल संस्कृत न जानना एक तरह से कमजोरी है. सो जिनको इतनी संस्कृत नहीं आती है, उनसे मेरा करबद्ध निवेदन है कि इतना हमें आना चाहिए. क्यों? क्योंकि आपने इन्हीं सब यूनिवर्सिटी से डिग्री प्राप्त किया होगा. से फॉर एग्जाम्पल, समवन इज फ्रॉम दिल्ली यूनिवर्सिटी, तो उसको अपनी यूनिवर्सिटी का ध्येय पता होना चाहिए. व्हाट इज द ध्येय? निष्ठा धृति ही सत्यम. कौन कहता है वो, मैं या आप नहीं कह रहे हैं, आपकी यूनिवर्सिटी जहां से आपने पढ़ाई किया है वो कह रही, जिसकी डिग्री पे आप आज का रोजी रोटी चल रहा है आपका, जिसकी डिग्री पे आप समाज में सम्मान प्राप्त कर रहे हो, उसके ध्येय को अगर हम नहीं जानते, अगर उस विश्वविद्यालय उस कॉलेज के ध्येय को हम नहीं जानते, अब बीएचयू क्या कहती है, देखिए, विद्यायामृतम श्रुते. आप समझो, नेक्टर है, अमृत है, ये इसका ध्येय है, ये सब ध्येय लिखे हुए. आई एम अहमदाबाद क्या लिखता है, अब बहुत ज्यादा एडवांस अगर अपने आप को हम मानते हैं, आई डोंट नो संस्कृत, आई नो इंग्लिश, तो ये बोलने से काम नहीं चलने वाला है. यू मस्ट नो, इफ यू डोंट नो, यू डोंट डिजर्व टू गेट एंड शो द डिग्री. यू कैन नॉट से कि मैं आईआईएम अहमदाबाद का प्रोडक्ट हूं. आपको तो ये आना ही चाहिए, नहीं आता है तो आपको सीखना पड़ेगा. You should know what is the dhyay of my institution, है ना, इत्यादि. आईटी बेंगलोर क्या कहता है, आईएम बेंगलोर कहता है, तेजस्विनावधीतमस्तु. मैंने क्यों मेहनत करके आपके लिए मैं लाया, when I got invitation, जब मुझे पहली बार राजेश जी ने कहा, फिर उसके बाद मेरी अतुल जी से बात हुई, देन आफ्टर अशोक जी का भी फोन आया, तो मुझे लगा कि I should collect समथिंग विच इज वेरी डिफरेंट. आपने इस पे ध्यान दिया था क्या कभी? एनी वन कैन रिप्लाई, कोई एक व्यक्ति, आप कहां से हैं, कौन सी यूनिवर्सिटी से पढ़े हैं, एनी वन? अशोक जी. यस सर, यस सर, यस सर. वी डिडंट पे अटेंशन टू दिस थिंग्स फॉर श्योर. दिस इज द फर्स्ट टाइम दैट वी आर like exploring in this way. From where you did your undergraduate? I completed from Dr. Baba Saheb Ambedkar Marathwada University, Aurangabad. I have not taken that one over here, but yes, might be there. Pune University post-graduation, yes. So University of Pune, I have taken. yes. It is.
See, yaha kriyavansa panditaha, who is knowledgeable? That is the dhyaya. I have to become a person who can do it. It is not who can say it. So there are two types of panditas. Pandit one, who takes the words from others, दूसरों से चुराए हुए शब्दों को दूसरों के सामने जो प्रस्तुत करे, एक वो पंडित जो जनरली हम क्लास में करते हैं. मोस्ट ऑफ द टाइम जब हम असिस्टेंट प्रोफेसर थे, बुक में से पढ़ लिया, व्हाट इज रिटन आई हैव जस्ट गिवन टू द स्टूडेंट्स इन द क्लासरूम, तो वो एक पंडित हो गए. अनदर पंडित, आपकी यूनिवर्सिटी क्या कहती है, यह क्रियावान. यू हैव लर्नड विथ योर एक्शंस, यू हैव लर्नड through your practices, and then you have become a pandit. So your university says action, not only the speeches, not only the words. Now see, this is what is the dhyaya of University of Pune, and what is the dhyaya of your university. Kisi ko yaad ho to achhi baat hai, aapki university ka hai ye. MIT EDT university ka dhyaya kya hai? अथ तो ज्ञान जिज्ञासा. ये कहां से लिया? सो देयर आर फोर सच सेंटेंसेस इन द अदर वेदांताज एंड दे आर अथ तो ब्रह्म जिज्ञासा. व्हेन यू गेट ज्ञान, यू विल बीकम ब्रह्मा. व्हाट इज ब्रह्मा? ब्रह्मा डज नॉट मीन अ गॉड. यू विल बीकम द सुप्रीम इन योर लाइफ. यू विल अचीव द सुप्रीम इन ऑल स्फीयर्स ऑफ योर लाइफ, चाहे पढ़ाई में, चाहे धन में, चाहे सुख में, हर प्रकार से यू विल बिकम ब्रह्मा. और दिस इज पॉसिबल ओनली थ्रू गुमक्कड़. गुमक्कड़ एक थोड़ा सा गड़बड़ शब्द है आपके लिए. गुमक्कड़ मीन्स द पर्सन हु वांडर्स विद पर्पस, हु डब्ल्यू ओ नहीं डब्ल्यू ए, वांडर्स विद पर्पस. और ये सब करने के बाद यू बिकम devotee, and when you get knowledge, you become Brahma. When you become Brahma, you start getting knowledge, and you start wandering everywhere. W-A-N-D-E-R, W-A, wandering everywhere. And when you start wandering, you become devotee, you become bhakta. And when you are a bhakta, you start serving the entire humanity. And this is where Vivekananda ji is. This is where मैंने आपको ये बोल्ड करके दिया, अथ तो सेवा जिज्ञासा, and that is what is Vivekananda. Vivekananda sir, Vivekananda ji, Swami ji told, सेवा ही सब कुछ है. सेवा ही सब कुछ है friends. And वो कहां से प्राप्त होता है? MIT ADT University पुणे का जो ध्येय है अथ तो ज्ञान जिज्ञासा, वहां से प्रारंभ होता है. और समाप्त कहां पे होता है? अथ तो सेवा जिज्ञासा. ये आपका ध्येय है, ये कराड़ जी का ध्येय है, ये विश्वनाथ कराड़ जी का ध्येय है. मेरा प्रश्न ये है, क्या हमने इसके ऊपर हमारे विद्यार्थियों को, हमारे स्टाफ मेंबर्स को, हमारे जो भी स्टेक होल्डर्स हैं, उनको इस बात के बारे में कुछ संज्ञान दिया, या हम उनको संज्ञान देने का प्रयत्न कर रहे हैं? और अगर नहीं किया तो इसके ऊपर फोकस करें, इसके ऊपर दो रिसर्च स्कॉलर्स को काम दीजिए, इसके ऊपर दो चार टीचर्स काम करें. बिकॉज यू आर अ यूनिवर्सिटी ऑफ आर्ट्स डिजाइन एंड टेक्नोलॉजी, आपके पास सारे सब्जेक्ट्स हैं. सो यू हैव स्कॉलर्स, यू हैव पीपल ऑफ यू नो ग्रेट नॉलेज ओवर देयर. मैंने देखा, सो मेनी पीएचडी डिग्री होल्डर्स आर देयर इन योर यूनिवर्सिटी. यू आर एक्रेडिटेड ऑल्सो, सो यू कैन वर्क ऑन इट. कि आपकी यूनिवर्सिटी का जो ध्येय है, ज्ञान जिज्ञासा से प्राप्त होगा. तो क्या जिज्ञासा उत्पन्न हुई? तो आंसर इज यस. तभी तो ये सेमिनार हो रहा है, वेबिनार हो रहा है. एंड व्हेन जिज्ञासा इज देयर, तो ज्ञान अवश्य प्राप्त होगा. अथ तो ज्ञान तुरंत प्राप्त होगा, अवश्य प्राप्त होगा, इसमें कोई संदेह नहीं है. देयरफॉर अथ तो सेवा जिज्ञासा, कराड़ जी का जो की जो सेवा है, वो तभी फल रूप ध्येय सिद्ध होगी. व्हेन वी फॉलो दिस ट्रैक, ये डायरेक्शन, ये मैंने लिखा था, व्हाट इज द डायरेक्शन यू आर फॉलोइंग. तो ये डायरेक्शन आपको मिलेगा. तो ये डायरेक्शन क्या है? दिस डायरेक्शन इज दिस. ज्ञान के लिए जिज्ञासा उत्पन्न करो,
you achieve it, and then you become devotee of it for the service of entire mankind, entire humanity. खैर और भी बहुत सारी चीजें हैं हम आपको देने के लिए लाए थे, एक दो चीज और ले लेते हैं. I'll take yes, एक ये ले लेता हूं just for next 5 minutes and then after 36 gunas I will take for you. The prerequisite for anyone, personal to organizational, personal to national, all kinds of, तो उसमें क्या लिया, ये श्रीमद भगवद गीता का श्लोक chapter 3 श्लोक नंबर 22, which was one of the most favorite verses of श्री एंड स्वामी विवेकानंद जी. क्यों? क्योंकि स्वामी विवेकानंद जी जब विवेक स्वामी नहीं थे तो वो ये श्लोक का बार बार रटन करते थे, बार बार प्रैक्टिस करते थे, और जब स्वामी विवेकानंद बन गए तब उन्होंने इसके बारे में लोगों को बताना प्रारंभ किया. ध्यान दीजिएगा, चैप्टर 3 श्लोक नंबर 22, बहुत बढ़िया श्लोक है. भगवान द्वारकाधीश श्री कृष्ण कहते हैं, किसको कहते हैं, नीचे पढ़िए, पार्थ. यू नो हु इज पार्थ? पार्थ मीन्स अर्जुन. जब हम किसी को 100 लोगों के बीच में उसकी मां के नाम से बुलाएंगे तो वो इग्नोर करेगा क्या? नहीं. आपका अगर नाम है, मान लीजिए अशोक जी नाम, तो अगर अशोक जी को मैं बुलाऊंगा तो शायद 100 लोगों में देर आर 3-4 अशोक जी, लेकिन अशोक जी के मां के नाम से बुलाऊं तो अशोक जी चाहे कैसी भी दुनिया में सो भी रहे होंगे तो उठ के बैठ जाएंगे. हाँ, यस यू टोल्ड मी, यस यू आस्क्ड मी, अशोक. सो भगवान ने क्या किया, पार्थ को बुलाया. हे पार्थ, स्वामी विवेकानंद जी ने क्यों ये श्लोक पसंद किया, ही टोल्ड, आपके नाम से नहीं जाने जाते हो, यू आर नोन बाय द संस्कार, यू आर नोन टू द वर्ल्ड ओनली बिकॉज ऑफ योर एंसेस्टर्स, you are known to the world because of your actions, not with you, because of your name. तो उन्होंने कहा, हे पार्थ, इसका साइंस अगेन बहुत ही गहरा साइंस है. फिर क्या बोला, त्रिशु लोकेशु किंचन, राइट, एनीथिंग इन दिस थ्री वर्ल्ड्स, कुछ भी ऐसा नहीं है व्हाट आई वांट एंड आई डोंट गेट, और व्हाट आई डोंट हैव, और फॉर वॉट आई एम वर्किंग. तीनों घटनाएं हो गई. एक, तीनों वर्ल्ड में कोई ऐसी चीज नहीं है जो मेरे पास है नहीं, पूरे तीनों वर्ल्ड में कोई ऐसी चीज है जिसके लिए मैं कर्म कर रहा हूं, तीनों वर्ल्ड में कोई ऐसी चीज नहीं है जो मैं चाहूं तो मुझे प्राप्त ना हो जाए. नाउ सी, अगर आपके पास 1 करोड़ रुपए बैंक में, तो आप सोचे छोड़ो कौन नौकरी करेगा, इसके इंटरेस्ट पे जी लेंगे, तो कर्म करना बंद कर देंगे. बट ही सेज, विवेकानंद जी ने इसका एक्सप्लेनेशन दिया है. आपको पता है अशोक जी, आप सबको कहिएगा कि दिस श्लोक बाई विवेकानंद जी हैज बीन एक्सप्लेन्ड इन 20 pages, 20 pages इंग्लिश, एंड देन पीपल हैव ट्रांसलेटेड इट. और इस श्लोक के ऊपर सर लगभग, व्हाट आई हैव सीन एज पर माई रिसोर्सेज, 6 या 7 PhD लोगों ने किया है. नाउ सी, कितने वर्ड्स हैं इसमें, यू हैव हार्डली 7-8 वर्ड्स, 8 शब्दों में 4 PhD. जस्ट थिंक ऑन इट, कितना गहन अर्थ. और दिस वॉज फेवरेट श्लोक ऑफ स्वामी विवेकानंद, एंड स्वामी विवेकानंद गेव इट टू अस इन वेरियस फॉर्म्स. इन मोस्ट ऑफ हिज स्पीचेस ही इज क्वोटिंग एवरीथिंग फ्रॉम दिस श्लोक. एंड देन नेक्स्ट फेवरेट श्लोक ऑफ श्री विवेकानंद जी एंड देन स्वामी विवेकानंद जी फ्रॉम श्रीमद भगवद गीता इज चैप्टर नंबर 16 श्लोक नंबर 1, 2 and 3. खैर हम इस पे बोलने जाएंगे तो अशोक जी, मेरी श्रीमद भगवद गीता पे मैं बहुत सारे लोगों से कुछ बातचीत करता रहता हूँ, सो ये बहुत लंबा हो जाएगा हमारे लिए. यस सर, इट्स अ रियली वास्ट topic and even discussion and deliberation, and I'm sure that it is again a matter for us to invite you in person as well to discuss all these things in detail. So yes sir, over to you. I mean, thank you.
आई थिंक इट्स 1:05, तो अभी लोगों को भूख लग गई होगी. सो आई विल टेक फोर पॉइंट्स हियर टू कन्वे टू यू ऑल. वन, जो भी इंस्टीट्यूशंस में आपके लीडरशिप है, सी एवरीवन इज अ लीडर, तो वहां पे हमें जो रेस्पॉन्स टाइम है वो रिड्यूस करने की आवश्यकता है. आई हैव टेकन इट फ्रॉम द फीडबैक ऑफ योर स्टूडेंट्स. सो रेस्पॉन्स टाइम शुड बी रिड्यूस्ड एंड ऑल द स्टूडेंट्स ऑल्सो शुड लर्न इट. देन रिजॉल्विंग द क्वेरीज इन टाइमली मैनर इज वन ऑफ द रिक्वायरमेंट्स. प्लीज डोंट टेक इट अदर वे. मेरा ये धर्म है, कर्म है, कर्तव्य है कि मैं आपसे कुछ बातें फिर एक इफेक्टिव कम्युनिकेशन का हॉलिस्टिक स्ट्रेटेजी बनाने की आवश्यकता है. दिस इज वॉट इज रिक्वायर्ड टूडे एंड दिस वन आई शुड कीप इट रेड. वो मैंने नहीं किया था, लेकिन 40 से 40 to 76 स्लाइड्स आई हैव हर्ड the are being used in a classroom of 60 minutes. तो थोड़ा सा ये एक अगेन. सो विद दीज वर्ड्स आई विल विश शुभम भवतु, मंगलम भवतु, सुखम भवतु. और भगवान कृष्ण और गणेश जी, माँ सरस्वती, सबसे निवेदन वंदना दुर्गा जी कि आप माँ गंगा आप सबको पवित्र रखे. पूरे इंस्टीट्यूट में सबको हमेशा सदलक्ष्मी की प्राप्ति हो. ऐसे आप सभी को मैंने हृदय से धन्यवाद और सभी को साधुवाद. नमस्कार. थैंक यू वेरी मच सर फॉर टेकिंग द टाइम टू स्पीक टू अस टुडे एंड योर सेशन यू नो वाज क्वाइट इनसाइटफुल एंड थैंक यू वेरी मच फॉर शेयरिंग योर एक्सपर्टीज व्हिच वाज इनक्रेडिबली वैल्यूएबल. And we look forward to welcoming you to our campus whenever possible. So Dr. Rajesh Prasad sir, and you know, we can coordinate that, but we look forward to having you here in person so that we can have more such opportunities of listening to you and spreading the wisdom among our students and other stakeholders as well. Thank you. Sitting in natural light, ye artificial light hum nahi karte hain. So isliye aapko aapke jaise chamak nahi aa rahi hogi. So I keep my windows open. I don't use AC. So natural light and without AC and ये सब बैठता हूँ. We could see the shine of your knowledge. So yeah, knowledge and wisdom is both the things are shining so much through this session. So we can say that. With these words, I would like to hand over the session to Professor Amisha. To summarize the session, any there are like one or two questions because of the paucity of the time. Over to you, Professor Amisha. Thank you, sir. Thank you for taking us on this highly reflective journey, and you've truly piqued our interest about the exploration of the intricate workings of individuals and your deeply personal and also philosophical examples. Your references and your detailed explanation has made us realize a part of the essence of Swami Vivekananda's teachings. And I'm sure that by the end of this journey, we've certainly learned a lot about, a lot more about our thought processes, the aspects of our varied lives and nuances of our existence, especially in relation to others. So this has inspired us to make our actions more qualitative and goal-oriented, something that we will remember, cherish, and implement for a lifetime. So I thank you, sir, for exploring this topic. With this, we now open the session for questions. And I believe Vikram, sir, has raised his hand for a question. Over to you, sir. Yes, Vikram ji. Pranam, sir. नमस्कार जी. आपने स्वामी विवेकानंद जी के उद्देश्य में एक बात बोली थी कि उनका एक और जन्म लेना है ज्ञानवर्धक बातों से रिलेटेड. सवाल अभी एक ये उठता है कि अगर उन्हें महासमाधि लगी है तो उससे पहले ये ज्ञानवर्धक बातें बंद हो गई हो या निशुल्क हो गई हो. ये सत्य है. देखिए, ये थोड़ा सा पर्सनल लेवल पे चला जाता है, इसलिए यहाँ कहना थोड़ा अटपटा सा लगेगा और कहना हम एक बॉर्डर को क्रॉस कर रहे हैं ऐसा लगेगा, फिर सामने वाले हमको पकड़ जेल में ले जाएंगे. सो द थिंग इज, जिसने भी उस ध्येय को प्राप्त कर लिया,
वो निःशब्द हो जाता है, उनके शब्द समाप्त हो जाते हैं। दो तरह के शब्द होते हैं। चूंकि विक्रम जी आपने पूछा तो मेरा धर्म बनता है कि आपसे दो तीन सेंटेंस पे बात करूं। एक शब्द है नाद और एक शब्द है नाद के परे। संस्कृत में अनेकों अनेक उसकी व्याख्याएं हैं। चूंकि हमने थोड़ा वो संस्कृत पढ़ा है, थोड़ा जानने का प्रयत्न किया है, वेद को पढ़ा है, कुछ उपनिषद को पढ़ने का प्रयत्न किया है, मेन जो भारतीय दर्शन, भारतीय ज्ञान, भारतीय परंपरा, भारतीय चीजों को ही जानने का प्रयत्न किया है। वेस्ट का भी है, वेस्ट अभी जो है ना वो छोटे बच्चे के लेवल पे है, क्योंकि उनकी समझदारी थोड़ी अच्छी है लेकिन लेवल थोड़ा कम। जब हम अनहद के लेवल पे जाते हैं, आप जानते हो एक टर्मिनोलॉजी, आप साइंस से अगर है तो रेजोनेंस, रेजोनेंस आप जानते हैं। रेजोनेंस जब होता है तो यू रिसीव मैक्सिमम पावर एंड यू लिबरेट मैक्सिमम पावर। दैट इज द थियरी ऑफ एंटेनास, दैट इज द थियरी ऑफ आवर ऑल यू नो कम्युनिकेशन सिस्टम एज वेल, चाहे वो वायरलेस हो या कुछ भी। सो वी ट्राई टू मिनिमाइज द लॉस। तो जब अनहद होगा तो देयर विल बी नो लॉस। जब नो लॉस की स्टेट में हम जाते हैं तो 100% एफिशिएंसी होती है, दैट इज 100% रेजोनेंस होता है, 100% मैक्सिमम पावर रिसीव होता है और 100% मैक्सिमम पावर रिलीज होता है। सो देयर इज नो एब्जॉर्प्शन इन सेट। लेकिन जब हम इसे शब्दों का रूप देते हैं तो नॉइज उत्पन्न होता है और विचार एक दूसरे से टकराते हैं। व्हेन देयर आर सम 60,000 थॉट्स पर डे रफली, तो 60,000 से 40, 40 से 30, 30 से 20, 10,000। विवेकानंद जी एट वन प्लेस एक्सेप्टेड कि टुडे आई एम इन अ स्टेट वेयर आई हैव सम 100 to 100, 10, 100 to 100, ही सेज 100, शत, संस्कृत में उन्होंने कहा है शत विचाराधीन। उन्होंने कहा आज मैं इस स्टेट पे पहुंच गया हूं कि अभी मैं 100 विचारों तक अपने आप को मैं ले जा सका। आप और हम 60,000 विचारों की श्रेणी में, दुनिया में 60,000 से कम कम करते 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 जब आप 100 विचार पर जाएंगे तो आप निःशब्द हो जाते हैं, आपके शब्द समाप्त हो जाते हैं। क्योंकि शब्द, जितना ज्यादा मैं शब्द उत्पन्न करने का प्रयत्न करूंगा उतना ज्यादा मैं विचारों को इन्वाइट करूंगा, आई विल अट्रैक्ट द आइडियाज थॉट्स। ये सब मैं आपको साइको फिजिकल फिलोसॉफी करके है, रिसेंटली इट हैज द बुक हैज बीन लॉन्च्ड एंड इट हैज बीन एडिटेड बाय वेरी लर्नेड प्रोफेसर्स। तो उसमें भी आता है, उन्होंने साइंस का भी हेल्प लिया है। तो बोलते हैं जितने, जैसे जब आपके पास कोई स्वप्न नहीं है, आप सो रहे हैं, तो यू आर इन वन थॉट प्रोसेस। ध्यान रखिएगा, जीरो नहीं, वन थॉट प्रोसेस, यानी 60,000 से वन पे चले जाते हैं। इसीलिए आप सोने में आपको कुछ याद भी नहीं रहता। तो जब याद नहीं है, आपके शब्द नहीं है, आपका कोई क्रियाकलाप नहीं है, यू कैन नॉट डू एनीथिंग, आप पूरी तरह से निश्चेत हो गए हो, निश्चेतना में हैं। तो विवेकानंद जी ने कहा कि आई हैव कम डाउन टू 100 थॉट्स। तो जब 100 थॉट तक गए तो बाकी जितने शब्द हैं वो समाप्त हो गए, खत्म हो गए। व्हेन थॉट्स आर देयर देन दे स्ट्राइक विथ ईच अदर, वन अनदर इनफैक्ट। और एक दूसरे से जब विचार टकराते हैं तो हीट जनरेट होता है। आपने पढ़ा होगा थियरी ऑफ फ्रिक्शन। फ्रिक्शन, कोई भी चीज टेबल पर रखी आप खिसकाएंगे तो फ्रिक्शन प्रोड्यूस हो, जो आर्ट्स वगैरह के हैं उनके लिए ये थोड़ा जरूरी है। तो फ्रिक्शन प्रोड्यूस होगा एंड व्हेन देयर इज अ फ्रिक्शन हीट इज जनरेटेड। व्हेन हीट इज जनरेटेड इट इज आइदर यूटिलाइज्ड और इट इज वेस्टेड। तो हमारे जो थॉट्स हैं 60,000 में से 50-60 थॉट ही काम के हैं, बाकी सब वेस्टेज है। लेकिन दे स्ट्राइक विथ ईच अदर, वो भी टकराते तो हैं ही, टकराते हैं तो उसे एनर्जी प्रोड्यूस होती है। इसीलिए आप सर पे हाथ रखो गर्म ही होगा, तो वो थॉट प्रोसेस से हीट प्रोड्यूस होगी। तो जब हीट प्रोड्यूस होगी तो इट इज वेस्टेज ऑफ एनर्जी एंड यू आर फार अवे फ्रॉम रेजोनेंस। तो रेजोनेंस से आप दूर हो गए, क्यों? क्योंकि ये विचार आए, क्योंकि ये शब्दों की आवश्यकता है। इसीलिए जो व्यक्ति ज्यादा क्रोध करता है, जो व्यक्ति इरिटेट हो जाता है,
वही व्यक्ति, ध्यान रखिएगा, वही व्यक्ति महत्वाकांक्षी होता है, और जब वो महत्वाकांक्षी होगा उसको ही हार्ट अटैक आएगा, और जब महत्वाकांक्षी होगा वही डिप्रेशन में जाएगा, और जो महत्वाकांक्षी होगा वही व्यक्ति सुसाइड करेगा। इसलिए महत्वाकांक्षा की जड़ क्या है, एंड इट इज थॉट्स, इट इज दुनिया भर के शब्द। तो जो भी इस प्रकार के व्यक्ति जो यहां पहुंच चुके हैं उनकी शब्द समाप्त हो जाते हैं, क्योंकि वो शब्द वो बोलते हैं जो हम समझ नहीं पाते, तो हमारे लिए वो कोई शब्द ही नहीं है। सो हमारे जीवन का पहला जीवन है कुत्ता, और हम सॉरी बाद का जीवन है डॉग, और हमारे जस्ट जीवन के पहले का जो प्राणी है वो है गाय। इसीलिए हमारे परिवारों में पहली रोटी गाय की होती है और अंतिम रोटी कुत्ते की होती है। आप जानते हैं क्यों? इसके बीच की दुनिया है। तो आया तो आप गाय के गाय बनो और आगे बढ़ो, और नहीं, खैर। सो इसीलिए इन लोगों के शब्द समाप्त हो जाते हैं। आखिर क्या बोलें? कुछ बोलेंगे तो कुछ मीनिंग निकलेगी, और जो मीनिंग निकलेगी वो इनकम्प्लीट होगी, इट विल बी अपूर्ण, पूर्ण नहीं अपूर्ण। पूर्ण जो चीजें हैं आप कहोगे हाँ हाँ पूर्ण भी हो सकती है, बट नथिंग, नॉट पॉसिबल। पूर्ण के लिए देयर इज ए टर्मिनोलॉजी इन आवर वेदाज, इन आवर वेदांता, इन आवर कल्चर, इन आवर संस्कृति। पूर्ण, पूर्ण से पूर्ण को निकालेंगे तो पूर्ण बचेगा। आपके पास ऐसी कौन सी चीज है जो पूर्ण है, बता दो, एंड जस्टिफाई विद दिस फॉर्मूला कि पूर्ण से पूर्ण निकलेगा तो पूर्ण बचेगा, पांच में से पांच जाएगा तो जीरो बचेगा, पांच नहीं बचेगा। सो दैट मीनिंग इज वी आर अपूर्ण, इसलिए हमारे शब्द भी अपूर्ण है। और जो हम उम्मीद कर रहे हैं विवेकानंद से या से लोगों से, वो क्या उम्मीद कर रहे हैं? पूर्ण। तो अपूर्ण की दुनिया में पूर्ण आएगा कैसे? वो आकर के अपूर्ण हो जाएगा, तो हम उस पूर्ण को समझेंगे नहीं, और वो अपूर्ण बोलना नहीं चाहते। सो देर इज ए गैप, और ये हमें थोड़ा समझना है। ये है बड़ा विषय है, कभी आधे घंटे एक घंटे इस पे हम अकेले में भी चर्चा कर सकते हैं। जी धन्यवाद विक्रम जी, अशोक जी आगे। यस यस यस, वी वी विथ योर परमिशन वी वुड लाइक टू कंक्लूड दिस सेशन फॉर द डे, एंड वी कैन एक्सटेंड दिस डिस्कशन डेलिब्रेशंस ड्यूरिंग फोन कॉल और इन पर्सन मीटिंग फॉर श्योर। यस प्रोफेसर अमीशा, Before we proceed with the vote of thanks, Atul sir, are there any final insights or reflections you would like to share? I just once again would like to thank our honorable guest speaker. Thank you all the participants also, and special thanks to Professor Dr. Rajesh Prasad sir for recommending our honorable speaker's name so that we could listen to him. I would also like to thank Professor Dr. Nyanadev Nilvarna, Control of Examinations, for guiding us to organize this session. Thank you. Over to you. Thank you, sir. Without further ado, I would now request Professor Dr. Ashok, sir, to propose the vote of thanks. Thank you. Yes. Over to you, sir. Thank you for the opportunity, and I'll be very precise. Since it is my great honor and privilege to propose a vote of thanks. First and foremost, we must mention our deep sense of appreciation and gratitude to our expert speaker and guest speaker, Professor Vidvyas Dwivedi, the Executive Vice President of Indus University Bharat, whose wisdom has enlightened us today. And sir, we are really grateful to you. Thank you very much for your all the wisdoms, knowledge, and the information and all the examples, anecdotes to make this topic very interesting. Thank you very much, sir. And I'm sure the students must have had a rich experience listening to you, and that is the main essence of this today's session. Thank you so much. I would also like to offer our sincere thanks to Honorable Executive President and Vice Chancellor of MIT ADT University, Professor Dr. Mangesh T. Karat, sir, for his constant encouragement and guidance throughout. So thank you very much. Further, we are grateful to Professor Dr. Anand Chakradev, sir, and all other pro-Vice Chancellor at MIT ADT University for their guidance and support. I'm also thankful to Professor Dr. Nyanadeva Nilavarna, sir, Controller of Examination at MIT ADTU, for his guidance. Thank you, sir. I'm also grateful to Dr. Rajesh Prasad, sir, for his coordination and guidance during this session. Thank you, sir.
I'm also grateful to Dr. Atul Patil, Director of School of Holistic Development, for supporting, guiding, and directing all of us to conduct this session. Thank you, sir. Special thanks to all the deans, directors, HOIs, principals, HODs, registrar, advisor, mentors, Swami Vivekananda chair members, and National Youth Celebration Committee members from MIT ADT University. We thank all of them. We also thank all the participants, and I cannot give thanks to everyone for their contribution to the accomplishment of this session. So thank you very much, all the students. Once again, we are most grateful to all of you. We thank you for being with us this morning and afternoon, I would say.